Assalamu alaikum everyone. This is Hosia Akram. On behalf of Autism Resource Group Pakistan, I welcome you all for this training session. Hamari bahut apni Alina Beg unko COVID ho gaya hai, jiski wajah se wo aaj ka session conduct nahi kar pa rahi hai, moderate nahi kar pa rahi hai. Aap sabse request hai ki aap unke liye dua kijiyega. Waise to wo hamare saath hain is time par, lekin ye hai ki unke liye kafi mushkil hai bolna bhi, aur kafi khansi aur us tarah se unki tabiyat theek nahi hai. To aap sabse bahut request hai ki unke liye please dua kijiyega. Aur हम बाकी विदाउट एनी डिले अपना सेशन शुरू करते हैं. मैं आपके आज की ट्रेनर के बारे में थोड़ी सा इन्फॉर्म कर देती हूँ. हमारी आज की ट्रेनर है सबीन बिलाल. सबीन बिलाल इज फाउंडर एंड डायरेक्टर ऑफ क्रिएटिव किंडरहॉस. शी इज अ बोर्ड सर्टिफाइड बिहेवियर एनालिस्ट एंड होल्ड्स अ मास्टर्स इन स्पेशल एजुकेशन एंड अ सर्टिफिकेशन इन ABA फ्रॉम GMU USA. She has a passion for helping children with special needs and loves thinking out of the box and creating resources to help kids learn in a fun and interactive way. Sabine, now over to you. Aap please shuru kijiye. थैंक यू सो मच. आई जस्ट वांटेड टू आस्क, मैं अपनी वीडियो ऑफ रख सकती हूँ या डू यू प्रेफर कि मैं ऑन? आप अपनी वीडियो ऑन कर लीजिए, क्योंकि बास पेरेंट्स को होता है कुछ ना कुछ डेमोंस्ट्रेट करने के लिए या कुछ इस तरह के लिए, अगर कोई नेटवर्क इशू हुआ या कुछ इस किस्म का तो फिर हम ऑफ कर देंगे, लेकिन आप अपनी वीडियो फिलहाल ऑन कर सकती हैं. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Today I'll be presenting on the topic lesson planning using toys, resources and worksheets. Aap sabka bahut shukriya ki aap sab idhar hain mere saath, and I hope that this session will be beneficial to all of you. I would just like to briefly introduce myself. My name is Sabine Bilal. I'm a board certified behavior analyst. I'm also the founder and director of Creative Kinder House, which I started in 2017. I hold a master's in special education and an ABA certification from George Mason University, and I'm also ADROS trained. Apart from this, it is my passion to work with children with special needs. अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि आपने ये field क्यों choose की है, आपका अपना बच्चा special needs का है. पर ऐसी बात नहीं है, मुझे बचपन से शौक था टू वर्क विद दीज चिल्ड्रन एंड अल्हम्दुलिल्लाह गॉड हैज गिवन मी द अपॉर्चुनिटी टू डू दिस. सो आई होप माय लर्निंग विल हेल्प यू एज वेल, हेल्प यू वर्क विद योर चिल्ड्रन. सो बिफोर वी गेट स्टार्टेड, आई रियली वांट टू एनकरेज ऑल ऑफ यू टू बी इंटरैक्टिव. जितने सवाल आप लोग मुझसे पूछेंगे उतना सबकी लर्निंग में इजाफा होगा. And don't be shy, no question is silly. The more you ask and participate, the more we all will learn together. So you can raise your hand in the chat and the question can be conveyed to me, or you can unmute yourself and ask the question. Wherever you have a question, please do ask, so everyone can benefit from the question. जी, यू रेज हैंड रेज करेंगे और फिर हम जहां पर भी जरूरत होगी फिर हम क्वेश्चंस ले लेंगे. ठीक है, जस्ट अ फ्यू थिंग्स कि अगर सब अपने माइक्स प्लीज म्यूट रखें ताकि कोई डिस्टरबेंस ना हो एंड द सेशन रन स्मूथली. सो लेट्स हैव सम फन टुगेदर एंड लेट्स लर्न टुगेदर. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सो व्हाट वी विल टॉक अबाउट टुडे इज बेसिकली लेसन प्लानिंग यूजिंग टॉयज, रिसोर्सेज एंड वर्कशीट्स बेस्ड ऑन द एबल्स आर प्रोटोकॉल. I think आप लोगों की हो चुकी है ट्रेनिंग ऑन द एबल्स आर, सो आई वोंट स्पेंड टू मच टाइम ऑन दैट, बट आई एम गोइंग टू डिस्कस द वेरियस टॉयज, रिसोर्सेज एंड वर्कशीट्स दैट यू कैन यूज फॉर ईच स्किल एरिया इन द एबल्स आर प्रोटोकॉल. So let's first I want to talk about how to make a lesson plan. अक्सर parents मेरे पास आते हैं my center as well, and they don't know कि घर पे क्या करना चाहिए, बच्चे के साथ कहाँ से शुरू करना चाहिए, and they're very stressed about this. So I'm going to walk you through a few of the steps you can use at home to create a lesson plan for your child.
और ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, तो डोंट वरी, घबराए मत. सबसे पहले फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट यू शुड ऑलवेज ऑब्जर्व योर चाइल्ड. आप देखें कि नेचुरल एनवायरनमेंट में आपका बच्चा क्या चीजें कर सकता है, क्या चीजें नहीं कर सकता. इसका ये फायदा होता है कि आप यू कैन एस्टैब्लिश अ बेसलाइन इन ईच ऑफ द स्किल एरियाज. आई गिव यू एन एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल, योर चाइल्ड इज नॉट एबल टू क्लाइंब द स्टेयर्स इंडिपेंडेंटली. दैट मीन्स दैट्स अ स्किल एरिया on which you need to work with your child on. And it's an important skill, because if you live in a one-story, two-story house, you need your child to be able to independently go up and down the stairs. So that is a skill that you should be working on. Thirdly, you should establish which skills are most important for your child to learn. This involves a bit of a judgment call. Some parents have a different preference of skills, while others have a different preference. For some parents, academic skills are more important. For other parents, it's more important that your child starts to eat independently or is toilet trained. So this is a judgment call, but always keep in mind that you have to see the level of your child. Agar aapka child basic, bilkul beginner level pe hai, you can't impose your academic skills onto your child. Otherwise, your child will struggle or phir regress bhi karne ke chances hote hain. So always start at the baseline and put targets and goals for your child, which you feel your child will be able to attain. It's always recommended to set 5 or 6 main target goals and then add on periphery goals, which will be worked on simultaneously throughout the day. So for example, आप जो main goals choose करेंगे, those can include items from the basic learner skill set. और जो periphery goals हैं, they can include items from academic skills and motor skills, which can be worked on in parallel throughout the day. As next, what you need to do is you need to establish a fixed routine to teach the goals. This is fairly important. बिकॉज अक्सर बच्चों का ये होता है, अगर आपने 3 बजे उनको पढ़ाना है और एक दिन आप पढ़ा रही हैं या स्किल सिखा रही हैं, अगले दिन योर चाइल्ड इज नॉट विलिंग टू लर्न एंड यू लीव इट, देन द नेक्स्ट डे आफ्टर दैट यू विल हैव अ प्रॉब्लम. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू सिलेक्ट अ प्लेस एंड टाइम दैट्स कंसिस्टेंट, बिकॉज योर किड्स विल थ्राइव ऑन कंसिस्टेंसी. दिस इज नॉट जस्ट फॉर एटिपिकल लर्नर्स, बट फॉर टिपिकल लर्नर्स इज वेल. वेन देर इज कंसिस्टेंसी, ऑल चिल्ड्रन थ्राइव. Also, जब आप घर में एक जगह चुन लें टू कंडक्ट द स्किल्स ट्रेनिंग, सिलेक्ट अ प्लेस दैट इज फ्री फ्रॉम डिस्ट्रैक्शंस. अगर आपके 2-3 बच्चे हैं घर में, यू आर वर्किंग विद योर ऑटिस्टिक चाइल्ड, बट एट द सेम टाइम द अदर 2 चिल्ड्रन आर स्क्रीमिंग इन द बैकग्राउंड और आर वॉचिंग टीवी, एक्सक्यूज मी सबीन, पेरेंट्स रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अगर आप ज्यादा बात उर्दू में करें तो बेहतर हो जाएगा. ठीक है, तो मैं ये कह रही थी कि अगर आपके 2-3 बच्चे हैं घर में, तो आप कोशिश करें कि जो जिस बच्चे को आप पढ़ाना चाह रहे हैं उसको अलग रख के पढ़ाएं, क्योंकि अगर बाकी 2 बच्चे टीवी देख रहे हो और खेल रहे हो और शोर मचा रहे हो, तो आपका बच्चा बहुत ज्यादा डिस्ट्रैक्ट होगा और वो आपके लिए भी मुश्किल होगी और बच्चे की लर्निंग भी नहीं होगी. तो कोशिश करें कि घर में कोई ऐसा कॉर्नर बना लें जिसमें डिस्ट्रैक्शंस ना हो, दीवारों में पे बहुत ज्यादा ज्यादा चीजें ना हो, इर्द गिर्द खिलौने और डिस्ट्रैक्शंस ज्यादा ना हो. उससे आपके लिए भी आसानी होगी और बच्चा भी ज्यादा जल्दी सीख लेगा. नेक्स्ट पॉइंट इज टू ब्रेक डाउन ईच कॉम्प्लेक्स टास्क इंटू स्मॉलर इजी टू टीच कंपोनेंट्स. इस बात का क्या मतलब है? फर्ज करें आप बच्चे को हाथ हाथ धोना सिखाना चाह रही हैं. अब हाथ धोना हमारे लिए आसान होगा, पर एक ऑटिस्टिक बच्चे के लिए बहुत बड़ा टास्क है. तो इसमें आसानी करने के लिए ना, आप इस टास्क को छोटे छोटे टास्क में तोड़ लें. तो आप पहले, मतलब आप उसको ब्रेक डाउन करके लिख लें कि पहले हम बाथरूम में जाएंगे, फिर हम नलका ऑन करेंगे, फिर हम हाथ पानी के नीचे डालेंगे, फिर हम हाथ मलेंगे पानी के नीचे, फिर साबुन लेंगे, फिर साबुन मलेंगे, फिर पानी लगाएंगे. तो इससे जब वो छोटे छोटे टास्क में ब्रेक डाउन करेंगे ना, तो ज्यादा आसानी होगी आपके बच्चे को सीखने के लिए. अगला जो पॉइंट है, मेक श्योर ऑल रिसोर्सेज टू बी यूज ड्यूरिंग टीचिंग आर वेल ऑर्गेनाइज एंड प्रेजेंट प्रायर टू स्टार्टिंग. इससे ये मुराद है कि जब आपने कुछ सिखाना है, तो बेहतर है कि सारी चीजें जिनकी आपको जरूरत होगी सेशन के लिए, वो आपके पास पड़ी हों.
ये ना आपने बच्चे को बिठा दिया बीच में, आप भाग रही हैं चीजें लाने के लिए, क्योंकि वो बच्चे के लिए भी डिस्ट्रैक्टिंग होगा और आपके लिए भी फिर मुश्किल होगी सिखाने के लिए। तो इसीलिए बेहतर है कि जितनी चीजें आपको चाहिए सिखाने के लिए वो सारी आपके पास पड़ी हो और नीटली ऑर्गेनाइज्ड हो, ताकि सेशन और टीचिंग के दौरान कोई मसला ना हो। अगला पॉइंट, यूज अ डेटा शीट टू मेंटेन डेटा ऑन ईच टास्क बीइंग टॉट। एबीए जो होता है उसमें डेटा बहुत अहम होता है, एक बहुत जरूरी कंपोनेंट है एबीए का डेटा, क्योंकि जब आप सही डेटा लेंगे ना उससे बहुत ज्यादा फायदे होंगे, वो मैं अगली स्लाइड में आपके साथ थोड़ी डिटेल में डिस्कस करूंगी। सो कीपिंग एक्यूरेट डेटा इज एसेंशियल टू मॉनिटरिंग योर चाइल्ड्स प्रोग्रेस। नेक्स्ट, ऑलवेज डू ए रीएनफोर्सर असेसमेंट प्रायर टू स्टार्टिंग द लेसन, सो दैट यू कैन एस्टैब्लिश योर चाइल्ड्स रीएनफोर्सर एंड यूज दैट एज रीएनफोर्समेंट। शायद आप में से कुछ ऐसे लोग हैं जिनको रीएनफोर्सर का पता नहीं है कि ये क्या होता है। देखिए, हम सब जिंदगी में ना हर जो चीज हम करते हैं वो किसी वजह से करते हैं, कि हमें कुछ मिले या हम खुश हों। इसी तरह बच्चे भी जब काम करते हैं ना, अगर आप रीएनफोर्सर यूज करें तो उनका लर्निंग जो होती है ना वो ज्यादा जल्दी होती है और बढ़ जाती है। तो रीएनफोर्सर इज नॉट नेसेसरी समथिंग दैट अ चाइल्ड लाइक्स, इट शुड बी समथिंग दैट योर चाइल्ड इज विलिंग टू वर्क फॉर। आप भी जब काम करती हैं, आपको अगर फूल पसंद है, आप शायद फूलों के लिए काम ना करें, आपको पसंद है पर वो फूल मिलने के लिए आप काम नहीं करेंगी, पर अगर आपको तनख्वाह अच्छी लगती है तो उसके लिए आप जरूर काम करेंगे। सो मनी, आपकी जो सैलरी तनख्वाह है, दैट विल एक्ट एज अ रीएनफोर्सर कि आप ज्यादा बेहतर काम करें। इसी तरह बच्चों के लिए भी रीएनफोर्सर्स होते हैं, और एक दफा आप ये आइडेंटिफाई कर लें और इस्तेमाल करें, आपके बच्चे की लर्निंग में बहुत ज्यादा इजाफा हो सकता है। इन द स्टार्ट ऑलवेज गिव रीएनफोर्समेंट ऑन अ कंटिन्यूअस स्केड्यूल एंड मेक श्योर रीएनफोर्समेंट इज इमीडिएट। इस बात का क्या मतलब है? फर्ज करें आप अपने बच्चे को सिखा रहे हैं कि सीधी लाइन किस तरह बनानी है। अब जब बच्चे ने एक दफा सीधी लाइन बना ली, आप फौरन रीएनफोर्स करें। अगर आपका बच्चे का रीएनफोर्सर है टैबलेट, उसको दे दें टैबलेट, फौरन दें टैबलेट, बट थोड़े से सेकंड्स के लिए दें और फिर ले लें कम, एंड देन फिर आप वो टास्क करें, फिर लाइन ड्रॉ करें, फिर रीएनफोर्सर दें, ताकि बच्चे को पता चले उसके दिमाग में कि अगर मैं लाइन बनाऊं तो मुझे ये रीएनफोर्सर मिलेगा। और जब आप रेपिटेटिवली ये करेंगे, आप देखेंगे कि आपके बच्चे की लर्निंग में कितना इजाफा आएगा। रीएनफोर्सर के साथ साथ यूज अ टोकन बोर्ड। मैं अगली स्लाइड पे टोकन बोर्ड भी पूरा आपको दिखा दूंगी, उसके बारे में थोड़ा बता भी दूंगी। वंस अ चाइल्ड हैज रीच मास्टरी क्राइटेरिया, मूव ऑन टू द नेक्स्ट टास्क इन द लेसन प्लान। मास्टरी क्राइटेरिया का ये मतलब है, फर्ज करें आप ये लाइन ड्रॉइंग सिखा रहे हैं, तो अगर 5-6 दिन लगातार आपका बच्चा सही से लाइन बना रहा है, इसका ये मतलब है कि आपके बच्चे को अब ये स्किल आ गया है, तो आप उसके नेक्स्ट लेवल पे मूव कर सकते हैं, ठीक है। पर आप ये बात याद करें, हर स्किल जो मास्टर हुआ है, आपको हमेशा चेक करना होगा कि ये स्किल जनरलाइज्ड है। जनरलाइज से मुराद कि अगर आपका बच्चा आपके साथ लाइन ड्रॉ कर रहा है, तो क्या आपका बच्चा आपकी बहन के साथ लाइन ड्रॉ कर सकता है, क्या स्कूल में लाइन ड्रॉ कर सकता है। और इसके अलावा मेंटेनेंस भी जरूरी है। मेंटेनेंस का मतलब ये है कि अगर वो आज लाइन ड्रॉ कर सकता है, क्या वो महीने बाद भी लाइन ड्रॉ कर सकता है? ऐसा तो नहीं हो रहा कि वो भूल रहा है लाइन ड्रॉ करना? तो ये दो चीजें बहुत जरूरी हैं जब आप नई स्किल सिखा रहे होंगे अपने बच्चे को। ठीक है, थोड़ी डिटेल में मैं एक दो चीजों के मुतालिक आप लोगों से बात करना चाहूंगी। Being prepared before starting the lesson, जिस तरह मैंने कहा, it is important to be prepared before starting the task or lesson. The area where the lesson or task will be taught should be made free of distractions. कोई शोर, मतलब मिनिमल शोर हो इर्द गिर्द, कोई टीवी ना लगा हुआ हो, कोई और बच्चे चीख ना रहे हो, ताकि आपका बच्चा डिस्ट्रैक्ट ना हो। All resources, toys and worksheets which are needed to teach the task should be readily available. जितनी चीजों की आपकी जरूरत है, बेशक पेंसिल हो, टॉयज हो, कलर्स हो, वो सारे आपके पास होने चाहिए। चीजें क्या आप बस पकड़ लें और लेसन स्टार्ट कर लें। टोकन बोर्ड्स, डेटा शीट्स, रीएनफोर्सर,
सब आपके पास होने चाहिए। सबीन फरा कुछ पूछना चाह रही है रिनफोर्सर के हवाले से। एक दो क्वेश्चंस हमारे पास आ रहे हैं रिइंफोर्सर्स के हवाले से, तो आप अभी रिप्लाई करेंगी या हम सेशन के एंड में ले लें क्वेश्चंस सारे? जैसे मर्जी है आपकी। चलिए ये क्वेश्चंस हम ले लेते, लेकिन हम यही प्रेफर करते हैं कि सेशन के एंड में लिए जाएं, क्योंकि फिर मेन पॉइंट से हम लोग मोस्टली हट जाते हैं। तो ये हम एक दो क्वेश्चन, अलीना कह रही है कि टेक क्वेश्चंस एट द एंड, तो मेरे ख्याल से अभी हम कंटिन्यू करते हैं और सारे क्वेश्चंस हम एंड पे ले लेंगे। ठीक है, क्या प्लीज ठीक कंटिन्यू। है, थैंक यू। अच्छा, अक्सर ये होता है, पेरेंट्स मेरे पास आते हैं और वो कहते हैं कि हमारा बच्चा रिजिस्ट कर रहा है, वो काम नहीं करना चाहता, वो बैठना नहीं चाहता, बच्चा चीख रहा है, मार रहा है, थूक रहा है। अच्छा, अब इस मसले को हल करने के लिए बेसिकली हम क्या रिकमेंड करते हैं कि आप अपने बच्चे को थोड़ा प्रिपेयर करें, बच्चे को पहले से ही बताएं। एक विजुअल टाइमर आप ले लें घर में, अब वो किचन का क्लॉक होता है वो ले लें, या वो सैंड क्लॉक एक मिलता है वो ले लें, और सेशन शुरू होने से 10-15 मिनट पहले आप वो टाइमर लगा दें, अपने बच्चे को दिखा दें कि जब ये टाइमर बजेगा तो हम फन करेंगे या हम एक्टिविटी करेंगे। ऑलवेज याद रखें, बी एंथुजियास्टिक। इसका मत बोले अच्छा चलें 10 मिनट के बाद हम काम शुरू करेंगे, नहीं, हमेशा आपकी टोन ऑफ वॉइस से बहुत फर्क पड़ेगा आपके बच्चे को। बी एंथुजियास्टिक से, वाओ इन 10 मिनट्स हम मजा आएगा हमें, ताकि वो मोटिवेट हो। हो सकता है पहले दिन डिसरप्टिव बिहेवियर हो, दूसरे दिन हो, तीसरे दिन हो, बट ये जब आप कंसिस्टेंटली करेंगे तो ये जो बिहेवियर है डिसरप्शन का और काम कम हो रहा है, बच्चे सबीन, आर यू देयर? आपकी आवाज नहीं आ रही। मेरे ख्याल से उनकी तरफ से कोई नेटवर्क इशू है, हम वेट कर लेते हैं। ठीक, थोड़ा हम टास्क एनालिसिस की बात कर लेते हैं, जो मैंने पहले आपसे मेंशन किया था। टास्क एनालिसिस इज बेसिकली यूज्ड फॉर कॉम्प्लेक्स टास्क, बट इट कैन यूज बी यूज फॉर सिंपल टास्क एज वेल, डिपेंडिंग ऑन योर चाइल्ड लेवल। तो अगर बहुत कोई मुश्किल टास्क है या कॉम्प्लेक्स टास्क है, आप उसको ना छोटे छोटे कंपोनेंट्स में तोड़ के लिख लें अपने लेसन प्लान में, क्योंकि उससे फिर आपके बच्चे को आसानी होगी सीखने में। तो अ टास्क एनालिसिस इज द ब्रेक डाउन ऑफ कॉम्प्लेक्स टास्क इंटू स्मॉलर इजियर कंपोनेंट्स। आप कोई भी टास्क ले लें, फर्ज करें आपने राइटिंग सिखानी है, आप उसको भी ब्रेक डाउन कर दें इंटू स्मॉलर टास्क। आप शुरू कर लें कि बच्चा सिर्फ एक मार्क बना ले पेपर पे, या उसकी ग्रिप ठीक हो, तो आप कुछ कोई भी टास्क को ना छोटे कंपोनेंट्स में ब्रेक डाउन कर दें। इसका फायदा क्या है? बाय ब्रेकिंग डाउन द स्किल इंटू स्मॉलर कंपोनेंट्स, इट मेक्स इट इजियर फॉर द लर्नर टू लर्न। जिस तरह मैंने कहा, इससे आसानी होगी आपके बच्चे को सीखने में। इट ऑल्सो हेल्प्स बिल्ड द लर्नर्स कॉन्फिडेंस, एज इट्स इजियर टू मास्टर स्मॉलर टास्क एज अपोज टू वन बिग टास्क, एंड इट ऑल्सो मेक्स इट इजियर फॉर द लर्नर टू अंडरस्टैंड द टास्क। कॉन्फिडेंस भी आपके बच्चे में आएगी। अगर आप बहुत मुश्किल कोई टास्क दे दें, आपके बच्चे से रेपिटेटिवली नहीं हो रहा, तो क्या होगा? आपके बच्चे की कॉन्फिडेंस बिल्कुल खत्म हो जाएगी। पर ऑन द अदर हैंड, अगर आप एक कॉम्प्लेक्स टास्क को छोटे टास्क में ब्रेक डाउन करेंगे, आपके बच्चे ने पहले दिन पे वो छोटा टास्क कर लिया, तो उसके कितनी कॉन्फिडेंस में इजाफा होगा, आपके लिए भी इट विल बी एन अचीवमेंट और बच्चे के लिए भी होगी। तो इसीलिए वी ऑलवेज रिकमेंड कि टास्क एनालिसिस यूज करें किसी भी टास्क के लिए, स्पेशली अगर कोई कॉम्प्लेक्स टास्क हो।
अच्छा, ये मैंने आप लोगों के लिए एक सैम्पल टोकन बोर्ड लगाया है. वी ऑलवेज यूज टोकन बोर्ड बिकॉज द चाइल्ड कैन इमीडिएटली सी द री एनफोर्समेंट विच इज बींग वर्क फॉर. बिहेवियर रिसीव इमीडिएट री एनफोर्समेंट. इट ब्रिजेज द गैप बिटवीन टारगेट रिस्पॉन्सेज एंड द बैकअप री एनफोर्सर. इट हेल्प्स मेंटेन परफॉर्मेंस ओवर एन एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम एंड इनडायरेक्टली टीचेज अ चाइल्ड अबाउट काउंटिंग एंड अबाउट वेटिंग. आप में से कुछ ऐसे लोग होंगे जिनको टोकन बोर्ड का पता नहीं है, तो मैं थोड़ा इसके बारे में बता देती हूँ. बेसिकली हम क्या करते हैं, ये जो है आई एम वर्किंग फॉर, ये इस जगह में हम तस्वीर लगा देते हैं एक चीज की जिसके जो आपके बच्चे का री एनफोर्सर है. अगर कोई टॉय है तो उसकी पिक्चर आप लेके इधर लगा लें. अगर जो स्किल आप सिखा रही है लाइन ड्राइंग, तो बच्चे ने पहली दफा जब लाइन मार्क की आप बोले ये गुड जॉब, और एक स्टार बच्चे के हाथ ही पकड़ के उसी से स्टार लगवा लें आप इधर. जब 5 स्टार आपके बच्चे ने ले लिया तो उसको फौरन आप टॉय दे दें. ठीक है, इसके बहुत ज्यादा फायदे हैं. और जिसका मैंने कहा, इससे आपके बच्चे की बेसिक काउंटिंग स्किल्स में इजाफा होगा बिकॉज यू विल बी काउंटिंग द स्टार्स. यू विल से देखो अभी आपके पास 1 स्टार है, अब देखो 2 स्टार्स हैं, अब चलो मिलके गिनती करते हैं, अब कितने स्टार्स हैं, 1 2 3 4 5, वेरी गुड. और इसके अलावा अक्सर ऑटिस्टिक बच्चों में वेटिंग का कॉन्सेप्ट नहीं होता, सब्र नहीं होता. सो व्हेन दे हैव टू वेट, जब उनको सब्र करना होता है वो टॉय लेने के लिए, तो आहिस्ता आहिस्ता वो पेशेंस और वो वेटिंग भी डेवलप हो जाती है बच्चों में. इसीलिए टोकन बोर्ड्स बहुत जरूरी हैं. और ये टोकन बोर्ड्स मैंने एंड में एक रिसोर्स लिस्ट डाली, आपको ये ऑनलाइन आम मिल जाते हैं, और अगर नहीं मिलते तो आप बेशक हाथ से ड्रॉ कर लें, इसमें कोई मसला नहीं है. अच्छा, डेटा मेंटेनेंस जिसका मैंने पहले कहा था बहुत जरूरी है. ठीक है, एबीए जो है इट्स एन एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस एंड इट्स डेटा ड्रिवन. डेटा ट्रैकिंग अलाउज यू टू मॉनिटर इफ अ चाइल्ड इज प्रोग्रेसिंग, आइडेंटिफाई गैप्स इन द प्रोग्रेस एंड अलाउज यू टू चेंज प्लान्स इफ द डेटा इज नॉट शोइंग प्रोग्रेस. द डेटा विल गिव यू अ सॉलिड फाउंडेशन फॉर डिसीजन मेकिंग एंड इट विल अलाउ यू टू इजिली आइडेंटिफाई एरियाज ऑफ कंसर्न एंड विल हेल्प यू प्लान अकॉर्डिंगली. मैं थोड़ा इसके बारे में समझा देती हूँ. डेटा हम हर चीज में कोशिश करते कि हम रखें. अगर आप कोई और स्किल सिखा रही हैं, फर्ज करें हैंड वॉशिंग सिखा रही हैं, तो आप डेटा लें. मंडे को मेरे बच्चे ने 2 स्टेप्स इंडिपेंडेंटली किए, वो आपने लिख लिया. दूसरे दिन फिर 2, तीसरे दिन फिर 2, चौथे दिन 4 स्टेप्स कर लिए, 5वें दिन सारे स्टेप्स कर लिए. तो इस डेटा से आपको नजर आएगा कि 5 दिनों में मेरे बच्चे ने ये स्किल सीख लिया है. दूसरी तरफ अगर आप महीना लगा रहे हैं एक टास्क पे, फर्ज के शूज ऑन ऑफ पे, बच्चा नहीं सीख रहा, तो आप डेटा देखेंगे, आप बोलेंगे महीने से कोई प्रोग्रेस नहीं आई, तो इसका क्या मतलब होगा? इसका ये मतलब है इस बात का कि जो स्ट्रेटजी आप यूज कर रही हैं वो शूज ऑन ऑफ सिखाने के लिए वो नहीं चल रही, तो हमें कोई और स्ट्रेटजी ढूंढनी होगी. इसीलिए आई ऑलवेज इनकरेज पेरेंट्स के डेटा जरूर रखें. सीधी सिंपल सी टेबल आप बना लें, उसमें लिख लिया करें. इट डजंट हैव टू बी एनीथिंग कॉम्प्लिकेटेड, इट शुड बी सिंपल इनाफ कि आपको पता चले महीने बाद कि आपके बच्चे ने क्या सीखा और कहाँ पे स्ट्रगल कर रहा है. अच्छा, मेंटेनेंस एंड जनरलाइजेशन. एवरी लेसन प्लान एंड टास्क शुड प्रिपेयर एंड प्लान फॉर द मेंटेनेंस एंड जनरलाइजेशन ऑफ स्किल्स टॉट. जिसका मैंने पहले बताया था, मेंटेनेंस का क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि जब आपने एक चीज सिखा ली है, वो 1 महीने बाद, 10 महीने बाद, 10 साल बाद भी उस बच्चे को आनी चाहिए. अगर बच्चा भूल रहा है, इसका ये मतलब है कि हमें वापस जाना फिर सिखाना है. और जनरलाइजेशन से ये मुराद है कि अगर बच्चा आपके साथ कर रहा है तो उसको चाहिए यही स्किल बाकियों के साथ भी करे. अगर एक चीज के साथ कर रहा है, उसको चाहिए बाकी चीजों के साथ भी करे. फर्ज करें आपने उसको सिखाया है कि एक ग्लास किस तरह धोना है, पर अगर बच्चा सिर्फ और सिर्फ वो एक ग्लास धो रहा है और कुछ नहीं धो सकता, इसका मतलब वो स्किल जनरलाइज नहीं हुई वॉशिंग की. इट्स इम्पॉर्टेंट बिकॉज इट इंश्योर्स दैट द लर्न स्किल्स स्टे इन अ चाइल्ड्स रेपर्टोर एंड दैट द लर्न स्किल्स कैन बी परफॉर्म्ड इन डिफरेंट सेटिंग्स विद डिफरेंट पीपल. याद रखें कि जो लेसन प्लान आप बनाते हैं, ऑलवेज मेक देम इंटरैक्टिव एंड फन.
जितना, और स्पेशली अगर छोटे बच्चे हैं, देखिए आखिर वो बच्चे हैं, मैं हमेशा पेरेंट्स को कहती हूँ जितना आप एंथुजियास्टिकली काम करेंगे, जितना उसमें फन एलिमेंट डालेंगे ना, उतनी जल्दी आपके बच्चे सीखेंगे। और ये भी याद रखें कि लर्निंग डज नॉट हैव टू टेक प्लेस इन अ फॉर्मल टेबल टॉप सेटिंग। हमेशा बच्चे को टेबल के ऊपर बिठा के सिखाने की जरूरत नहीं है। जब आप बाहर जाएं, यू कैन यूज दैट एज अ लर्निंग अपॉर्चुनिटी। अगर आप नंबर सिखा रहे हैं बाहर गाड़ी में, ड्राइव पे चले जाएं, बोले लेट्स काउंट द कार्स, लुक देयर इज वन वाइट कार, टू वाइट कार, थ्री वाइट कार्स, तो आप हर अपॉर्चुनिटी को लर्निंग अपॉर्चुनिटी में चेंज कर सकते हैं। आई जस्ट लिस्टेड, मैंने सिर्फ यहाँ लिस्ट किया हुआ एरियाज कवर्ड इन द एबल वार प्रोटोकॉल, पर इस पे मैं टाइम नहीं गुजारूंगी क्योंकि ये आप लोगों ने प्रीवियसली कर लिया है। सो आई जस्ट मूव फॉरवर्ड एंड लेट्स टॉक अबाउट टॉयज, रिसोर्सेज एंड वर्कशीट्स फॉर ईच ऑफ द स्किल एरियाज। सो वील स्टार्ट विद द बेसिक लर्नर स्किल असेसमेंट, विच कवर्स ऑल द फाउंडेशनल स्किल्स विच शुड बी इन अ चाइल्ड रेपर्टोर। ये वो सारे बेसिक स्किल्स हैं जो आपके बच्चे को आने चाहिए। सबसे पहले जो सेक्शन ए है, टॉक्स अबाउट कोऑपरेशन एंड रीइंफोर्सर इफेक्टिवनेस। अब इसके लिए आपको चाहिए, इस स्किल सिखाने के लिए आपको क्या चाहिए? ठीक है, फॉर दिस स्किल एरिया ऑल यू नीड इज योर चाइल्ड रीइंफोर्सर। पर याद रखें, जिसका मैंने पहले कहा है, रीइंफोर्सर इज नॉट समथिंग योर चाइल्ड जस्ट लाइक्स, इट इज समथिंग दैट योर चाइल्ड लाइक्स एंड इज विलिंग टू वर्क फॉर। ये विलिंगनेस टू वर्क टू गेट इन, ये बहुत जरूरी है। बिकॉज अक्सर पेरेंट्स आके बोलते हैं मेरे बच्चे को वो चॉकलेट पसंद है, पर जब हम असेस करते हैं तो बच्चे वो चॉकलेट के लिए ही इज नॉट विलिंग टू वर्क फॉर इट, इसका फिर यही मतलब होता है कि वो रीइंफोर्सर नहीं है। अ रीइंफोर्सर इज समथिंग व्हिच रिजल्ट्स इन अ फ्यूचर इंक्रीज इन बिहेवियर। रीइंफोर्सर्स आर यूनिक एंड इंडिविजुअल। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर एक बच्चे का एक रीइंफोर्सर है, वो उसी एक बच्चे का रीइंफोर्सर है, वो किसी और बच्चे का नहीं होगा रीइंफोर्सर। जो चीज आपको मोटिवेट करती है, वो सिर्फ और सिर्फ आपको मोटिवेट करेगी। और रीइंफोर्सर असेस करने के लिए आपको क्या चाहिए? यू नीड टू ऑब्जर्व योर चाइल्ड एंड लिस्ट योर चाइल्ड रीइंफोर्सर्स। ठीक है, मैंने एक रिमाइंडर यहाँ डाला है। अक्सर पेरेंट्स बोलते हैं कि हमारे बच्चे का कोई रीइंफोर्सर नहीं है, हमें समझ नहीं आ रही कि उसको क्या मोटिवेट करें, हमें तो लगता है कि कुछ भी मोटिवेट नहीं कर रहा हमारे बच्चे को। ऐसा नहीं है, देखिए हर बच्चे का कोई ना कोई रीइंफोर्सर होगा, हमारा काम है वो रीइंफोर्सर ढूंढना। इसके लिए आपको ऑनलाइन भी बहुत सारे प्रेफरेंस असेसमेंट, रीइंफोर्सर असेसमेंट शीट्स मिल जाएंगी। उनमें लिस्ट्स अपॉन लिस्ट्स होती हैं चीजों की, विच यू कैन सी एंड असेस के ये हो सकता है आपके बच्चे का रीइंफोर्सर। और मुझे पूरा यकीन है उससे आपको मिल जाएगा आपके बच्चे का रीइंफोर्सर। सेक्शन बी जो है, इट्स विजुअल परफॉर्मेंस विच कवर्स वही फंडामेंटल थिंग्स, जो बेसिक चीजें होती हैं, पजल्स, फॉर्म बॉक्स, पिक्चर्स, ब्लॉक डिजाइन ऑन पिक्चर कार्ड, सीरिएशन एंड मेजेस। इस लेसन प्लान के बारे में मैं थोड़ा आपसे डिस्कस करना चाह रही हूँ। पजल्स जो होते हैं, आप बोर्ड पजल्स यूज कर सकते हैं, जो ये वाले हैं, ये हम कहते हैं बिल्कुल बेसिक लेवल के होते हैं, बिकॉज ये आपके बच्चे की हैंड ग्रिप भी बनाते हैं, वो रोटेशन स्किल्स ऑफ द हैंड मसल, ये सारे इससे डेवलप होते हैं। जब ये एक दफा मास्टर हो जाए ये बोर्ड पजल, फिर आप मूव करेंगे ये जिग्सॉ पजल्स पे। यहाँ मैंने एक रिसोर्स भी लिखी है, इनके पास बहुत अच्छे रिसोर्सेज होते हैं। अक्सर जो पेरेंट्स होते हैं, दे मे बी फ्रॉम गांव में रह रहे होंगे, या एक्सेस नहीं होगा प्रिंटर को या टू फॉर्मल जिग्सॉ पजल्स और बोर्ड पजल्स। आप फिक्र ना करें, आज की प्रेजेंटेशन का यही मकसद है कि मैं आप लोगों को बताऊं कि आप घर की किसी भी चीज इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी चीज सॉरी इस्तेमाल कर सकते हैं टू हेल्प योर चाइल्ड लर्न। अब आप देखें, इफ यू कांट बाय पजल्स, नो प्रॉब्लम, आप ये घर पे बना लें। आपके पास आइस लॉली स्टिक्स हैं तो आप इस तरह पजल्स बना लें। अगर सादा कार्डबोर्ड है तो उस पर ड्रॉ करके इस तरह बना लें। अगर कार्डबोर्ड और आइस लॉली स्टिक्स नहीं है तो आप प्लेन पेपर पे कोई भी ड्रॉइंग बना लें अपने हाथ से, उसको काट लें एंड यूज दैट टू टीच योर चाइल्ड। तो आपको कोई फैंसी चीजों की जरूरत नहीं है। जो फॉर्म बॉक्स है, दिस इज अनदर, ये भी बहुत एक जरूरी स्किल है।
जो बाद में जिंदगी में बहुत काम आता है। इसको हम शेप सॉर्टर भी कहते हैं और ये काफी टॉय शॉप्स पे अवेलेबल होता है, पर कुछ लोग हैं जो नहीं खरीद सकते ये शेप सॉर्टर। तो आप फिक्र ना करें, देखें ये नीचे वाली आप इमेज देखें, इस तरह हम बना भी लेते हैं, हमारे जो सेंटर में बच्चे आते हैं हम उनके लिए ये बना लेते हैं शेप सॉर्टर। तो आपके घर में कोई भी चीज हो, प्लास्टिक बॉटल के ढक्कन आप यूज कर सकते हैं टू प्लेस इन द सर्कल शेप, और ये आप जूतों का डब्बा ले लें, उसमें काट लें शेप, वो शेप्स घर से इकट्ठे कर लें एंड देन वर्क ऑन द स्किल। सो इट्स नथिंग कॉम्प्लिकेटेड, आप बेफिक्र हो जाए, कोई जरूरत नहीं है महंगे महंगे खिलौने लेने की। जो पिक्चर्स वाला स्किल है, फॉर वेरियस पिक्चर रिलेटेड गोल्स यू कैन टेक वेरियस पिक्चर्स ऑफ थिंग्स इन योर होम एनवायरमेंट। ठीक है, आप घर के में जो चीजें उनकी पिक्चर्स ले लें पिक्चर मैचिंग के लिए। वर्कशीट्स बहुत सारी मिलती हैं ऑनलाइन, यहाँ मैंने टीचर्स पे टीचर्स का रिसोर्स दिया, इसमें कुछ वर्कशीट्स आपको खरीदनी पड़ती हैं पर बहुत सारी फ्री में भी बहुत अच्छी मिल जाती हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है पिक्चर्स प्रिंट करने का, कोई मसला नहीं है। यहाँ एक पाकिस्तान में एक बहुत अच्छी लेडी है, शी इज हेल्प मी अ लॉट, वो आप इनको मैसेज कर दें, इनका लिंक मैंने दिया हुआ है, बिजी स्टार शॉप है इनका, वो आपको जो आपको चाहिए वो बना के आपको भिजवा देंगे आपके घर में। सो नेटवर्क, जो आपके इर्द गिर्द लोग हैं जो आपकी हेल्प करना चाह रहे हैं उनसे हेल्प मांगे और इस्तेमाल करें उनकी चीजें। विजुअल परफॉर्मेंस में फिर ब्लॉक डिजाइन आता है। ठीक है, फॉर ब्लॉक डिजाइन ऑन पिक्चर कार्ड आप खरीद सकते हैं डुप्लोस या वुडन ब्लॉक्स, और वर्कशीट्स आप प्रिंट कर सकते हैं या हैंड ड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपके पास प्रिंटर का एक्सेस नहीं है तो आप डोंट वरी, आप एक पेपर ले लें और एक मार्कर ले लें। आपके घर में अगर इस तरह फर्ज करेंगे, ये अगर आपको नजर आ रहा है इस तरह कोई डब्बे हैं, तो ये डब्बे आप पुट देम ऑन द पीस ऑफ पेपर लाइक दिस, इसके गेट ट्रेस कर लें मार्कर से, अपने बच्चे को बिठाए और बोले लेट्स मैच, गिव हिम द बॉक्स, लेट योर चाइल्ड फिगर आउट हाउ टू मैच इट। इसी तरह आप बहुत सारे पैटर्न्स बना सकते हैं। तो अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है और ये रिसोर्सेज नहीं है, आप खुद बना लें, इसमें कोई मसला नहीं है। सीरिएशन जो है, इसमें भी फिर से यू कैन परचेज द रिसोर्सेज, ये इस तरह पाकिस्तान में ये जो कप स्टैकिंग है ये आराम से मिल जाती है, ये बोर्ड्स भी आराम से मिल जाते हैं। अगर ये आपके आप नहीं खरीद सकते फॉर वट एवर रीजन, आप प्रिंटआउट्स भी ले सकते हैं। अगर ये भी आप नहीं कर सकते तो डोंट वरी, मैंने देखा मेरे अपने घर में इतनी चीजें होती हैं, आई एम श्योर आप लोगों के घरों में भी हैं, विच यू कैन यूज टू टीच दिस स्किल। और अगर घर के अंदर भी चीजें नहीं है आप फिर भी ना फिक्र करें, आप बाहर जाएं पत्थर ढूंढ लें अपने बच्चे के साथ, मेक एन एक्टिविटी आउट ऑफ इट, से लेट्स गो, आओ पत्थर कलेक्ट करें डिफरेंट साइजेस में। पहले बच्चे आप सबसे छोटा ढूंढो, फिर उससे थोड़ा बड़ा, फिर उससे थोड़ा बड़ा, और इनको लाइन में डालो। देखिए उसी तरह वो स्किल आपने आउटडोर एनवायरनमेंट में अपने बच्चे को सिखा लिया, हाउ टू मूव फ्रॉम स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट। पत्थर नहीं मिल रहे पत्ते इस्तेमाल कर लें, इस तरह बहुत सारी चीजें इन द नेचुरल एनवायरनमेंट यू कैन यूज टू टीच दीज स्किल्स। ठीक है, नेक्स्ट इज मेजेस। मेजेस के लिए जो वर्कशीट्स हैं वो बहुत सारी आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी, टीचर्स पे हैं, twinkle.com पे हैं, वर्कशीट फन पे हैं। पर अगर वही बात है प्रिंटर नहीं है आपसे नहीं हो रहा, आप इंटरनेट पे खोल लें और हैंड पेपर ले लें, A4 साइज बोर्ड मार्क कर ले लें और हैंड ड्रॉ कर लें मेज, आसान सा मेज आप बना लें एंड स्टार्ट वर्किंग ऑन दिस स्किल विद योर चाइल्ड। आप इस लेसन प्लान में बिल्कुल एक बेसिक मेज से शुरू करें जो बहुत आसान हो फॉर योर चाइल्ड टू गेट फ्रॉम पॉइंट ए टू पॉइंट बी। जब वो मास्टर कर ले लेसन प्लान में तो फिर थोड़ा कॉम्प्लेक्स कर दीजिए, फिर और कॉम्प्लेक्स कर दीजिए। दिस रियली हेल्प्स डेवलप योर चाइल्ड, बच्चे की जो थिंकिंग स्किल्स कॉग्निटिव स्किल्स होती हैं वो इससे बहुत ज्यादा डेवलप होती हैं। ये बात प्लीज याद रखें, रिसोर्सेज डू नॉट हैव टू बी फैंसी एंड एक्सपेंसिव। अक्सर आई अंडरस्टैंड पेरेंट्स पे ऑलरेडी इतना बर्डन पड़ रहा होता है, थेरेपी इतनी महंगी है, साथ जब थेरेपिस्ट पेरेंट्स को बोलते हैं कि आप ये भी ले लें ये भी ले लें ये भी ले लें, और स्ट्रेन डालता है पेरेंट्स पे।
पर डोंट, आप वो बातें ना सुने, आपको जो चीज चाहिए वो आप खुद भी बना सकते हो, घर में भी मिल जाएगी और बाहर भी मिल जाएगी आपको। और मेरे पास बहुत सारे आइडियाज हैं, आके भी इफ एनी ऑफ यू एवर नीड हेल्प एंड ऑफ द प्रेजेंटेशन मैं अपना ईमेल एड्रेस दे दूंगी, आप लोग मुझसे कॉन्टेक्ट करें, आई विल बी हैप्पी टू गिव यू आइडियाज। अच्छा, मैंने लैंग्वेज कैटेगरीज को इकट्ठे कर दिए टू हेल्प यू, बिकॉज वरना वो बहुत लंबा हो जाता, और लैंग्वेज कैटेगरीज में सिखाने में जो लेसन प्लान है वो सिमिलर है, और रिसोर्सेज नीडेड, वर्कशीट्स नीडेड, वो सारे सिमिलर ही है। द एबल्स कोड CDEF, GH एंड I आर ऑल रिलेटेड टू लैंग्वेज डेवलपमेंट एंड लैंग्वेज स्किल्स। इफ योर चाइल्ड इज नॉन वोकल और हैज वेरी बेसिक लैंग्वेज स्किल्स, then it is recommended to start from the very basics of requesting in the lesson plan and then build on that. आपने जब एबल्स के तहत अपने बच्चे का एक बेसलाइन एस्टैब्लिश कर लिया ना, उसी के मुताबिक फिर चलें टू द नेक्स्ट लेवल। सो फॉर द लैंग्वेज स्किल्स टास्क इन द लेसन प्लान यू कैन यूज रिसोर्सेज दैट आर रेडिली अवेलेबल इन योर नेचुरल होम एनवायरमेंट। For task items requiring pictures, you can use pictures from books or magazines, or if you have a printer, then print pictures from the internet. जो टीचर्स पे टीचर्स है एक वेबसाइट, उस पर सारी एबल्स की रिसोर्सेज अवेलेबल है, आप परचेज भी कर सकते हैं, और अगर आप थोड़ा एक्सटेंसिवली सर्च करें तो फ्री में भी आपको मिल जाएंगी। याद रखें, once your child has mastered a task in the एबल्स and in the lesson plan, then build on that to increase your child's level. ठीक है, बिल्कुल बेसिक लेवल से स्किप ना करें, 10 लेवल और ऊपर चले जाए, वरना आपका बच्चा स्ट्रगल करेगा और रिग्रेशन में चला जाएगा। सिंटैक्स एंड ग्रामर, ये जो एबल्स का प्रोटोकॉल है, दिस इज अ फेयरली एडवांस स्किल। आप इसमें सिर्फ उस वक्त जाएंगे जब आपके बच्चे की बाकी स्किल्स डेवलप हुई भी हो। अगर आप इससे शुरू करेंगे आपके लेसन प्लान में, तो हो सकता है आपका बच्चा स्ट्रगल करे। अगर आपके बच्चे का ये लेवल है, देन ऑफ कोर्स स्टार्ट विद दिस। ठीक है, इन ऑर्डर टू टीच सिंटैक्स एंड ग्रामर, वर्कशीट्स कैन बी प्रिंटेड फ्रॉम वेरियस वेबसाइट्स। अगर प्रिंटर नहीं है, फिर वही बात, आप ऑनलाइन देख लें और खुद हाथ से लिख लें और वर्कशीट्स बना लें। I always advise parents के try to align जो syntax और grammar या जो भी academic skills आप घर में सिखा रहे हैं, कोशिश करें कि वो aligned हो school में जो teaching है, ताकि बहुत फर्क ना हो और आपका बच्चा आराम से mainstream में चला जाए। या मैंने फिर resources दी हुई हैं, and remember always move forward in a systematic manner। वही बात, don't jump कि आप जल्दी में मैं बच्चा सीख जाए सीख जाए सीख जाए, और आप बेसिक लेवल से हाई लेवल पे जंप कर रहे हैं और बच्चा बीच में कंफ्यूज हो रहा है। डोंट डू दैट, आपको बहुत सब्र से काम लेना होगा, एंड आई गारंटी बच्चे में प्रोग्रेस आएगी अगर आप पेशेंस से काम लें। और एक और बहुत जरूरी बात आई वॉन्ट टू हाईलाइट, आप अपने बच्चे को दूसरे बच्चों से ना कंपेयर करें। हर बच्चा सीख जाता है, पर वो अपने पेस पे सीखता है। जो सोशल इंटरेक्शन है, अक्सर पेरेंट्स आते हैं, वो बोलते हैं कि हमारे बच्चे की बिल्कुल सोशल स्किल्स नहीं है, वो दूसरे बच्चों से दूर बैठता है, भाग जाता है। बट सोशल स्किल्स एक बहुत जरूरी स्किल है, नॉट जस्ट फॉर अ चाइल्ड कि वो मेन स्ट्रीम स्कूल में जाए, बट ऑल्सो के घर में और बच्चों के साथ खेले। So to develop social skills, start with basic L1 skill, where a child has to learn to be in physical proximity with other children. अक्सर जो छोटे autistic बच्चे होते हैं, वो दूसरे बच्चों को tolerate ही नहीं करते, वो कोई बच्चा आए उनके साथ बैठे ये बच्चा भाग जाएगा। तो अब आपका क्या काम है इसमें? To facilitate the development of the skill, you can use social stories, you can also set up play dates with friends, relatives, school children, and be the mediator yourself. इस बात का क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि social stories आपको online मिल जाती हैं, वो आप अपने बच्चे के साथ बैठे हैं और पढ़े हैं। अगर उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, आप play dates arrange करें। अगर बच्चा स्कूल जा रहा है, स्कूल नहीं भी जा रहा, किसी एक रिश्तेदार के बच्चे को बुला लें घर में,
और आप खुद एज अ मदर एक्ट एज द मीडिएटर। अगर आपके बच्चे को गाड़ियां पसंद है, आप बैठ जाएं दोनों बच्चों के साथ फरिश्ते पे, गाड़ियां ले, रूम रूम करें, ड्राइव करें, गैराज बना लें, ठीक है? तो यू एक्ट एज द मीडिएटर इन दिस लेसन प्लान टू क्रिएट दैट सोशल इंटरेक्शन। ऑटिस्टिक बच्चे चाहते हैं वो दूसरों से बात करें पर उनको आता नहीं है, तो ये इसीलिए आप बैठ के सिखाएं, हेल्प करें अपने बच्चे को, खेलें बच्चों के साथ। जितना आप खेलेंगी वो अपने बच्चे के साथ और उसके फ्रेंड के साथ, उतना आपके बच्चे में कॉन्फिडेंस आएगी। और अगर फिर भी नहीं हो रहा तो जो जिस बच्चे को आपने घर पे इनवाइट किया ना, उसको आप रीएनफोर्सर बनाएं अपने बच्चे के लिए। अगर इस बात का क्या मतलब है, मैं थोड़ा एग्जांपल देना चाहूंगी। अगर आपके बच्चे को चॉकलेट पसंद है तो जिस बच्चे को आपने घर पे इनवाइट किया आप उसको चॉकलेट पकड़ा दें और अपने बच्चे को बोले, देखो योर फ्रेंड अली हैज द चॉकलेट, आ जाओ चल के अली से चॉकलेट मांगे। आप जाएं अपने बच्चे का हाथ पकड़ के अली के पास लेके जाएं एंड देन प्रॉम्प्ट योर चाइल्ड, उसे बोले चलो अली से चॉकलेट मांगे। अगर बच्चा आपका नॉन वर्बल है, नॉन वोकल है, कुछ नहीं होता, ऑल ही हैज टू डू इज पॉइंट टू द चॉकलेट और दूसरा बच्चा दे दे। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता वो दूसरा बच्चा विल बिकम अ रीइंफोर्सर फॉर योर चाइल्ड एंड योर चाइल्ड विल लर्न टू इंटरैक्ट विद दैट चाइल्ड। तो ये स्लो प्रोसेस है पर ये स्किल आ जाती है। अगेन मैं मुझे बहुत शौक है टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स एंड बी क्रिएटिव, क्योंकि मैंने देखा है जितनी क्रिएटिविटी से काम होता है उतनी जल्दी बच्चे सीखते हैं। बिकॉज अगेन एट द एंड ऑफ द डे बच्चे बच्चे हैं, जितना आप एक्टिविटी उनके लिए फन बनाएंगे उतना ज्यादा एक्साइटेडली वो बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे और सीखेंगे। नेक्स्ट जो है ग्रुप इंस्ट्रक्शन है। ग्रुप इंस्ट्रक्शन जो है वो अक्सर हम क्लासरूम या स्मॉल ग्रुप सेटिंग में सिखाते हैं, और जब इसका लेसन प्लान बनाते हैं हम यूजली बिल्कुल बेसिक लेवल M1 से शुरू करते हैं, विच इज सिट्स अप्रोप्रिएटली इन स्मॉल ग्रुप। और जब ये मास्टर हो तो फिर इस पे आहिस्ता आहिस्ता हम बिल्ड करते हैं, ठीक है? अगेन टू टीच ग्रुप इंस्ट्रक्शन, ये स्किल सिखाने के लिए यू डोंट नीड एनी टॉयज और वर्कशीट्स, बट यू कैन यूज अदर स्टूडेंट्स एंड एज मॉडल्स टू टीच योर चाइल्ड हाउ टू सिट अप्रोप्रिएटली। अ विजुअल टाइमर कैन ऑल्सो बी यूज टू शो योर चाइल्ड विजुअली फॉर हाउ लॉन्ग दे नीड टू सिट। तो अगर फर्स्ट कहें तीन बच्चों में आपने अपने बच्चे को बिठा दिया है, आप अगेन ये जो विजुअल टाइमर इस तरह का सैंड क्लॉक होता है ये इस्तेमाल करें, अपने बच्चे को दिखाएं, जब ये सैंड खत्म हो जाएगी आप उठ सकते हो। एंड जैसे ही कंप्लीट दैट टाइमर आप उसको रीइंफोर्सर फौरन दे दें, ताकि बच्चे को पता चले कि अगर मैं 5 मिनट्स के लिए बैठा रहूं अच्छे तरीके से तो मुझे ये रीइंफोर्सर मिल जाएगा। पहले दिन शायद ना करे, दूसरा दिन शायद ना करे, तीसरे दिन ना करे, चौथे दिन शायद 2 मिनट के लिए बैठ जाए। वो इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता वो सिटिंग टॉलरेंस बढ़ेगी आपके बच्चे में। याद रखिए, व्हेन अ चाइल्ड सिट्स फॉर एन अप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ टाइम ऑलवेज इमीडिएटली रीइंफोर्स दिस बिहेवियर इन ऑर्डर टू इंक्रीज इट्स अकरेंस इन द फ्यूचर। बिहेवियर, जो बिहेवियर आप चाहते हैं उसको इमीडिएटली रीइंफोर्स करें ताकि वो बिहेवियर फ्यूचर में बढ़े। फॉलो क्लासरूम रूटीन्स। अब ये क्यों इम्पोर्टेंट स्किल है हमारे लेसन प्लान में, क्योंकि हम सब चाहते हैं कि बच्चे स्कूल में जाएं, मेन स्ट्रीम सेटिंग में उठें बैठें, पर ये चीज़ें हमें सिखानी होती हैं इन बच्चों को, इनको खुद नहीं आती, ठीक है? तो इसमें भी मैं रिकमेंड करती हूँ कि क्लासरूम रूटीन एक्चुअल क्लास सेटिंग में अगर सिखा सकें तो बेस्ट होता है। अगर आपके पास एक्सेस नहीं है एक्चुअल क्लास सेटिंग में, तो आप घर में एक सिम्युलेट कर लें क्लासरूम सेटिंग, दो बच्चे बुला लें, अपने बच्चे को बिठा लें डेस्क पे, रोल प्लेइंग के तहत, मॉडलिंग के तहत, विजुअल स्केड्यूल, सोशल स्टोरीज, इन सब रिसोर्सेज के तहत आप अपने बच्चे को सिखा सकते हैं कि वो किस तरह क्लासरूम रूटीन फॉलो कर सकता है। और इसी सेटिंग में दो तीन चीज़ें आप इकट्ठी सिखा सकते हैं। एक तो आप बच्चे को क्लासरूम में बैठना सिखा सकते हैं, आप बच्चे को सिखा सकते हैं कि उसके इर्द गिर्द और बच्चे बैठे हुए होंगे, चुप करके किस तरह बैठना है। तो एक स्किल में इतने ज्यादा और स्किल्स भी आप सिखा सकते हैं, ठीक है? और इसके लिए फिर यू डोंट नीड एनी एक्सपेंसिव रिसोर्सेज और विजुअल्स,
आप रोल प्ले के थ्रू सिखा सकते हैं। अपने बच्चे कैसे थे मुझे देखें, मैं कितने आराम से बैठा हूँ, आप भी इसी तरह बैठे हैं। अगर देखें टाइमर खत्म हो जाए, बैठे रहे, आपको कुछ मिलेगा। तो इस तरह यू डोंट नीड एनीथिंग एक्सपेंसिव टू टीच द स्किल। याद रखें, फिर मैं ये बात दोहरा रही हूँ क्योंकि ये बहुत जरूरी बात है, द बिहेवियर दैट यू वॉन्ट टू इंक्रीज शुड बी री एनफोर्स्ड इमीजिएटली एंड कंसिस्टेंटली। अगर आपका बच्चा बैठा है 2 मिनट के लिए क्लासरूम सेटिंग में और आपने फॉरन री एनफोर्स नहीं किया, पर बच्चा 2 मिनट बैठा है फिर उसने कुछ उठा लिया और खिलौना उठा लिया और आपने फिर री एनफोर्समेंट दी है, तो बच्चे के दिमाग में ये होगा कि अगर मैं खिलौना उठाऊँ मुझे इस बात के लिए री एनफोर्समेंट मिलेगी। इसलिए बहुत जरूरी है कि जैसे ही वो टाइमर खत्म हो फौरन आप री एनफोर्स कर दें उस बिहेवियर को। अच्छा, ये जनरलाइज रिस्पॉन्डिंग, दिस इज अनदर, ये एक और बहुत जरूरी स्किल है। इन सिंपल टर्म्स दिस मीन्स अ चाइल्ड शुड बी एबल टू एमिट वन रिस्पॉन्स इन डिफरेंट सेटिंग्स विद डिफरेंट पीपल यूजिंग डिफरेंट टूल्स। To develop this skill, there is no need for specific or fancy resources. Items in the natural environment can be used to help a child to generalize. और जिस तरह मैंने पहले कहा था, generalization से ये मतलब है कि बच्चा अगर एक चीज एक environment में एक इंसान के लिए कर रहा है, उस बच्चे को वही skill दूसरे environments में भी करना चाहिए और मुख्तलिफ चीज़ों के साथ भी। इधर मैंने example दी है, अगर आपने अपने बच्चे को सिखाया है एक लाल कप को आइडेंटिफाई करने का कि ये लाल कप है, तो बच्चे को चाहिए कि वो सारे कप्स को कप आइडेंटिफाई करे। ये ना हो कि बच्चा सिर्फ लाल कप को ही कप बोले। अगर वो पीला कप है, हरा कप है, वो सारे कप्स को उसको आना चाहिए कि वो कप है। ठीक है, तो इसी तरह घर में आपके पास जितनी चीजें आप इस्तेमाल कर सकते हैं ये स्किल सिखाने के लिए। और याद रखें, यू कैन वर्क ऑन डेवलपिंग जनरलाइजेशन थ्रू आउट द डे बाय आस्किंग फैमिली मेंबर्स टू पार्टिसिपेट। घर में आपके बच्चे के भाई या बहन हैं, उन सबको इन्वॉल्व करें। ये छोटी छोटी चीजें हैं और हर इंसान जो घर में मौजूद है वो अगर एक चीज पे प्रॉम्प्ट करे बच्चे को, तो सोचे कितनी लर्निंग हो सकती है आपके बच्चे की अगर सब मिलके करें। अब आ जाते हैं हम एकेडमिक स्किल्स असेसमेंट पे। ठीक है, एकेडमिक स्किल्स असेसमेंट कवर्स ऑल एरियाज रिलेटिंग टू एकेडमिक्स, जिसमें रीडिंग आ जाती है, राइटिंग आ जाती है और सब कुछ जो एकेडमिकली आपके बच्चे को आनी चाहिए। मैं आप लोगों को ये बात याद करवाना चाहती हूँ, अक्सर पेरेंट्स की ख्वाहिश होती है कि बच्चा फौरन एकेडमिक्स पे आ जाए, बाकी स्किल्स छोड़ दें, लेसन प्लान में सबसे पहले एकेडमिक्स डाल दें। और मुझे एक बात बताएं, अगर बच्चे को पेंसिल, ये पेंसिल इस तरह पकड़ रहा है या इस तरह पकड़ रहा है या इस तरह पकड़ रहा है, बच्चे को पेंसिल ही नहीं पकड़ना आ रही, तो हम एकेडमिक स्किल्स राइटिंग पे किस तरह लाएं? वो ऐसे ही बिला वजह बच्चे पे बोझ पड़ेगा, बच्चे को नहीं आएगा, बच्चा फ्रस्ट्रेट होगा और छोड़ देगा। अक्सर पेरेंट्स बोलते हैं कि हमारे बच्चे को राइटिंग तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। क्यों नहीं अच्छी लगती? आखिर हमने भी तो राइटिंग की थी, इसीलिए नहीं अच्छी लगती, बिकॉज मे बी द चाइल्ड इज नॉट रेडी। शायद वो हम इतना रेपिटेटिवली सिखाया कि बच्चा बेजार हो गया है। इसीलिए स्टार्ट विद एकेडमिक स्किल्स वंस योर चाइल्ड हैज मास्टर्ड ऑल द प्रीरिक्विजिट स्किल्स। जल्दी ना करें, सब बच्चे सीख लेंगे और सीख सकते हैं, बट देयर इज अ टाइम, हर चीज सिखाने का एक वक्त है। जब सही स्किल्स इन प्लेस हैं तभी आप प्लीज एकेडमिक स्किल्स पे आए अपने लेसन प्लान में। अगेन, फर्स्ट ऑलवेज चेक वेयर योर चाइल्ड स्टैंड्स अकॉर्डिंग टू द एबल्स आर। जब आपने एस्टैब्लिश कर लिया है अपने बच्चे का एग्जिस्टिंग लेवल, फिर आप शुरू कर सकते हैं टू वर्क ऑन द अदर स्किल्स। यू कैन स्टार्ट बिल्डिंग योर रिसोर्सेज टू हेल्प टीच योर चाइल्ड। रिमेंबर, बिफोर टीचिंग अ चाइल्ड एकेडमिक स्किल्स You must make sure your child has the prerequisite skills in place. क्या आपका बच्चा बैठ रहा है टेबल टॉप सेटिंग में? क्या वो ध्यान दे रहा है कागज पेंसिल पे? क्या उसकी पेंसिल ग्रिप है? ये सारी चीजें, ये कुछ चीजें जो मैं हाईलाइट कर रही हूँ, ये जरूरी हैं एकेडेमिक स्किल्स सिखाने के लिए।
वर्कशीट्स आपको बेतहाशा मिल जाएंगी ऑनलाइन, और बहुत अच्छी मिल जाएंगी डिपेंडिंग ऑन योर चाइल्ड लेवल. ये वर्कशीट fun.com पे मिल जाएंगी, टीचर्स पे टीचर्स पे मिल जाएंगी. आप गूगल में लिख लें वर्कशीट्स फॉर विच एवर लेवल, वो आपको बहुत सारी मिल जाएंगी. आप या तो प्रिंट कर लें वर्कशीट्स, या हैंड रिटन ले लें वर्कशीट, जो आपको सूट करे आप वर्कशीट्स निकाल लें. अगर आपको लेसन प्लान में समझ नहीं आ रही कि कहाँ से शुरू करें, आप घबरा रहे हैं, आपको बिल्कुल समझ नहीं आ रही एकेडमिक स्किल्स कहाँ से सिखाएं, फिकर ना करें. अगेन गो बैक टू द एबल्स, अपने बच्चे को ऑब्जर्व करें, थोड़ा टेस्ट करें, थोड़ा इनकरेज करें, और देखें आपके बच्चे का क्या लेवल है. जब आपने वो बेसलाइन एस्टैब्लिश कर लिए, आपके पास बिल्कुल क्लियर होगा कि आपको अपने बच्चे को अब आगे किस तरह लेके जाना है, कौन से एकेडमिक स्किल डालना चाहिए. सो डोंट वरी, आराम आराम से सब कुछ हो जाता है. रीडिंग राइटिंग एंड स्पेलिंग, ठीक है, टू टीच दिस. रिसोर्सेज की जहाँ तक बात है, वर्कशीट आप डाउनलोड कर सकते हैं ऑनलाइन, हर किस्म की वर्कशीट मिल जाएगी आपको. अगेन इट्स ऑलवेज बेस्ट टू स्टार्ट फ्रॉम द बेसिक्स. हम लोग अपने सेंटर में तो फोनिक्स से शुरू करते हैं, बिकॉज उससे बाद में फिर रीडिंग बहुत आसानी से आ जाती है. अगेन लेसन प्लान जब आप बनाएं टू टीच रीडिंग राइटिंग या स्पेलिंग, जितना आप इसको इंटरैक्टिव रख सकते हैं ना आप रखें. अगर आप 3 साल के बच्चे के साथ एकेडमिक्स शुरू करना चाह रहे हैं, तो उसको थोड़ा फन रखें, थोड़ा इंटरैक्टिव रखें. ये ना बोलें कि ये लो वर्कशीट बच्चे, चलो इस पे लिखना शुरू कर दो. नहीं, इससे आपके बच्चे में रेजिस्टेंस आएगी. ठीक है, देखें मैंने एक एग्जांपल दिए, जब आप अल्फाबेट सिखा रहे होते हैं, ये देखें जो बेसिक ब्लॉक्स हैं, इन पे आप लिखते हैं ABCDEF, फर्श पे रखते हैं और बोलें चलो लेट्स प्ले अ गेम, आई वॉन्ट यू टू रन एंड ब्रिंग मी ए फॉर एप्पल, अकाउंट करेंगे इनकरेज हो चाहे, वो बच्चा भागा भागा जाएगा, ए ए लेके आएगा, आपको देगा, फिर इनकरेज करें, सुपर जॉब दैट वाज ग्रेट. अगर ब्लॉक्स नहीं है, बाहर जाके वो जो पेबल्स मिलते हैं पत्थर, वो ले लें, उस पर आप अल्फाबेट्स लिख लें. यू कैन टीच इट लाइक दैट. आप यही चीज नंबर्स के साथ भी कर सकते हैं. वर्ड्स सिखाने के लिए भी वो पत्थरों पर वर्ड्स लिख लें, कैट लिख लें, बोले अपने बच्चे को गो ब्रिंग द रॉक, जो वो पत्थर लाए जिसपे कैट लिखा हुआ है, शाबाश जाओ भागो लेके आओ. पर जितना आप इसका इंटरैक्टिव रखेंगे ना लेसन प्लान को, एकेडमिक लेसन प्लान को, उतना जल्दी आपका बच्चा इंशाल्लाह सीखेगा. ये फिर मैंने रिसोर्सेज दी हुई हैं. अगर आप फिर भी कंफ्यूज्ड हैं, लेसन प्लान आपको समझ नहीं आ रही, आप थकी हुए कि किस तरह मैं इसको फन करूँ, किस तरह इंटरैक्टिव करूँ, और पिंटरेस्ट पे बहुत सारे आइडियाज होते हैं. अगर उधर से भी नहीं मिल रहा, तो आप बैठ जाएं 2 मिनट, आप सोचें आपके बच्चे को क्या ऐसी चीज है जो इंटरेस्ट करती है. मेरा जो अपना बेटा है, उसको एक जमाने में रोबोट्स का बहुत इंटरेस्ट था, उसके पास थे कुछ 5-6 रोबोट. तो मैंने क्या किया, मैंने रोबोट्स पे पेपर के ऊपर नंबर्स लिख के वो रोबोट्स पे चिपका दिए, और मैंने एक गेम बना ली उसके लिए. मैं उसको कहती थी गेट मी रोबोट नंबर 1, वो बहुत खुश होता था, वो चला जाता था, 1 ले आता था. इस तरह उसकी मैंने नंबर रिकग्निशन भी उसको मैंने सिखाई, राइटिंग भी उसको सिखाई, क्योंकि उसका इंटरेस्ट रोबोट्स में था. तो जिस भी चीज़ के आपके बच्चे को इंटरेस्ट है ना, यूज दैट, उसी पे बिल्ड करें और उसी के तहत अपने बच्चे को सिखाएं. अगेन यही बात है, सी वॉट इंटरेस्ट योर चाइल्ड and incorporate that into the lesson plan. Learning does not have to take place in a formal setting. Oh, bas table pe baitho, aao. Isi pe bacche ko ghaseed ke aap log la rahe hain ki idhar hi bas baith ke sikhana hai. Nahi. Initially, make it fun and interactive, aur phir gradually bacche ko tabletop setting pe laye. Because obviously, aage school jana hai, wahan to table pe hi bacche baithenge. To aista aista, from a fun, natural environment, move your child. आराम से बच्चे को फिर टेबल टॉप सेटिंग पे आपने लाना है. बट वंस यू एस्टैब्लिश के द क्या कहते हैं, एक्साइटमेंट आपने अपने बच्चे में जब फॉर्म की है, तब आप फिर टेबल टॉप सेटिंग में लाएं. मैथ स्किल्स, अगेन अपने बच्चे का लेवल चेक कर लें. जब आपने एग्जिस्टिंग लेवल इस्टेब्लिश कर लिया है और प्री रिक्विजिट स्किल्स आर इन प्लेस, then start building on that.
स्टार्ट फ्रॉम द बेसिक्स वर्कशीट्स बेतहाशा है ऑनलाइन, आप वो यूज कर लें। बेसिक मैथ्स के लिए तो आपको ऑनलाइन की भी जरूरत नहीं है, वो आप खुद भी बना सकती हैं। और मेक इट फाइन, मैं अक्सर हमारे सेंटर में जो बच्चे हैं उनके लिए, उनको मैं बाहर ले जाती हूँ और चौक से ना ड्राइव में मैं बड़े बड़े सर्कल्स बना के उनमें नंबर्स लिख देती हूँ, फिर बच्चों को स्प्रे बॉटल दे देती हूँ और हमें गेम खेलते हैं, बोलती हूँ गो स्प्रे ऑन नंबर वन, कम ऑन टेक द बॉटल एंड स्प्रे ऑन नंबर वन। बच्चा भागा भागा जाएगा नंबर वन पे स्प्रे करेगा। अगर आपके बच्चे का ये लेवल नहीं है, प्रॉम्प्ट की जरूरत है, प्रॉम्प्ट करें, बच्चे के साथ चले जाएं, बच्चे को ले जाएं। इन एक्टिविटीज से ये होता है, देखिए सिर्फ एक स्किल पे नहीं काम हो रहा होता। अगर जिस तरह ये जिस गेम की मैं के बारे में मैं बता रही हूँ, देखें आप खुद सोचें और कितने स्किल्स पे काम हो रहा है। ग्रॉस मोटर, क्योंकि बच्चा चल के जा रहा है, फाइन मोटर, क्योंकि वो बच्चा स्प्रे बॉटल को स्क्वीज कर रहा है, वो हैंड स्ट्रेंथ डेवलप हो रही है, आई हैंड कोऑर्डिनेशन डेवलप हो रही है, साथ मैथमेटिकल स्किल्स, कॉग्निटिव स्किल्स, थिंकिंग स्किल्स, वो सारे हैंड इन हैंड डेवलप हो रहे होंगे आपके बच्चे के। यहाँ मैंने कुछ रिसोर्सेज दी हुई हैं, ये बाद में एंड में भी लिखी हुई है, तो बहुत अच्छी वर्कशीट भी आपको मिल जाएंगी। ये कुछ आइडियाज मैंने लिखे हैं आप लोगों के लिए। राइट अल्फाबेट्स यूजिंग चॉक ऑन द ड्राइववे, यही जो मैंने अभी बताया, गिव योर चाइल्ड अ स्प्रे बॉटल एंड कॉल आउट अल्फाबेट्स फॉर देम टू स्प्रे ऑन। ड्रॉ नंबर्स यूजिंग चॉक ऑन द ड्राइववे, अपने बच्चे को बुलाएं, बोले जंप ऑन नंबर टू, लेट्स गो, जंप जंप जंप, आप भी साथ जंप करें, बच्चे को भी साथ जंप करवाएं। इससे क्या होगा, देखिए वो जंपिंग स्किल भी ऑटोमेटिकली डेवलप हो जाएगी, ग्रॉस मोटर पे भी काम हो रहा है, तो इतनी स्किल्स हैंड इन हैंड डेवलप हो जाएंगी। अगर ग्रिप पे काम करनी है, बच्चे की ग्रिप नहीं डेवलप होती, अक्सर मिस्टेक जो हम लोग करते हैं ना, वो फौरन पेंसिल पकड़ा देते हैं बच्चे को और वो फिर हम बोलते हैं चलें बैठे वर्कशीट पे काम करें, वर्कशीट पे काम करें। नो, इसका ना करें, कोई और चौक दे दें, जिस तरह पिक्चर में चौक दे दें, बच्चे को ड्राइव में पे लिख लें या चौक बोर्ड ले लें उस पर लिख लें, पेंट ब्रश दे दें, बोर्ड मार्कर दे दें, क्रेयॉन दे दें, जब उस पर ग्रिप हो जाए तब पेंसिल पे लें आपके बच्चों को, फिर आप देखेंगे कि वो कितने इंटरेस्ट से काम करेंगे। और डोंट वरी, अगर आपको लगता है आपके बच्चे को इसमें से कोई चीज नहीं आती, वो बिल्कुल नहीं पकड़ सकता, तो शुरू में आप फिजिकल प्रॉम्प्ट के साथ, कि अगर आपका बच्चा इस तरह पकड़ा, आप अपने हाथ ऊपर रख के उसकी थोड़ी हेल्प कर दें और फिर ग्रेजुअली वो फिजिकल प्रॉम्प्ट ना आप फेड आउट कर लें। और जिस तरह मैंने कहा है ड्राइवे में चौक के साथ लिखवा दें बच्चे को, उसके बाद जब एक्टिविटी खत्म हो जाती है, अपने बच्चे को एंगेज करें कि वो ड्राइव साफ भी करे, ताकि वो लाइफ स्किल्स भी सीख लें हैंड इन हैंड। तो इस तरह लेसन प्लान में बहुत सारी चीजें इंटीग्रेट कर सकते हैं इनटू दैट वन बेसिक गोल। ठीक है, याद रखें एवरी मोमेंट कैन बी टर्न इनटू अ टीचिंग मोमेंट। आप कोई भी इंस्टेंस एट द एंड ऑफ दिस ट्रेनिंग सेशन, आप कोई भी मुझे सिनेरियो दे दें, आई विल टेल यू हाउ टू टर्न दैट इनटू अ टीचिंग मोमेंट। आप बेशक सुबह खाना पका रही हो या बच्चे को स्कूल छोड़ रही हो, आप हर मोमेंट यू कैन यूज टू टीच योर चाइल्ड, कीप टॉकिंग, बच्चों के साथ बातें करें, उनको एंगेज करें। अगर आप सोचें फर्ज के सुबह नाश्ते की टेबल लगा रही हैं, अपने बच्चे को बुलाएं, बोलें फ्रिज से मुझे सेब ला दें, बच्चा नहीं जा रहा, बच्चे के साथ चली जाए, सेब ले आए। या आप रूटीन में करेंगे ना शुरू से, तो आहिस्ता आहिस्ता आपके बच्चे की कमांड फॉलोइंग भी बहुत बेहतर हो जाएगी। सेल्फ हेल्प स्किल्स, सेल्फ हेल्प स्किल्स कवर्स ऑल एरियाज रिलेटिंग टू लिविंग एन इंडिपेंडेंट एंड फंक्शनल लाइफ। सेल्फ हेल्प स्किल्स बहुत जरूरी हैं ताकि हमारे बच्चे इंडिपेंडेंट जिंदगी गुजार सकें, फंक्शनल लाइफ्स गुजार सकें, इंडिपेंडेंट ऑफ रिलाइंग ऑन अदर पीपल। हर पेरेंट के सबसे ज़्यादा फियर जो होता है, खौफ जो हर इंसान में होता है, वो यही होता है कि मेरे जाने के बाद मेरा बच्चा क्या करेगा, वो किस तरह सर्वाइव करेगा। इसीलिए ये सेल्फ हेल्प स्किल्स जो है ना, ये बहुत ज़रूरी हैं कि आप अपने लेसन प्लान में ज़रूर डालें और इन पे काम करें अपने बच्चों के साथ। जो एबल्स का के कोड्स हैं UVWX,
ये सारे सेल्फ हेल्प स्किल्स हैं, ठीक है। आप फिर पहले असेस करें कि आपका बच्चा कहाँ पे स्टैंड करता है। अगर आपके पास एबल्स आर प्रोटोकॉल नहीं है, आप फिक्र ना करें, आप ऑब्जर्व करें अपने बच्चों को और देखें कि बच्चा कौन सी चीजें कर सकता है, कौन सी चीजें नहीं कर सकता। फर्ज करें आपका बच्चा जूते नहीं पहन सकता, एंड यू फील के दैट्स इम्पोर्टेंट, क्योंकि बच्चे को जूते पहनने आने चाहिए बाहर जाने के लिए, तो आप उधर से शुरू कर लें। ऑलवेज स्टार्ट, याद रखें, कोशिश करें कि हमेशा एक बेसिक लाइफ स्किल से शुरू करें और फिर मोर कॉम्प्लिकेटेड स्किल्स पे जाएं। वही बात है, इससे आपके बच्चे में कॉन्फिडेंस आएगी, बच्चा सीख, उसको शौक होगा फिर सीखने का। अगर शुरू में ही आप बहुत मुश्किल टास्क डाल दें, जिससे शर्ट खुद पहनो और बच्चे से हो नहीं रहा, वो रोज बरोज फ्रस्ट्रेट होता जा रहा है, तो फिर वो सीखना नहीं चाहेगा। इसीलिए अपने लेसन प्लान में बिल्कुल एक बेसिक लाइफ स्किल से शुरू करें, ठीक है। और मैं एक बहुत जरूरी बात इधर हाईलाइट करना चाहूंगी कि अक्सर पेरेंट्स जो होते हैं ना, वो गिव अप कर जाते हैं, उनको लगता है कि बच्चे में कोई लाइफ स्किल्स नहीं है। देखिए, अगर आज कोई लाइफ स्किल्स नहीं है आपके बच्चे में, तो वे सिर्फ आज नहीं है, आपका बच्चा सीख लेगा और वो लाइफ स्किल्स डेवलप हो जाएंगी। आपकी थोड़ी हेल्प के साथ वो बच्चा सीख जाएगा, सारे लाइफ स्किल्स कर लेगा। बस वो आप एक ऑर्गेनाइज मैनर से चलें और सारे बच्चे सीख लेंगे। या मैंने एक रिसोर्स लिंक भी दिया है, इसमें काफी लाइफ स्किल्स लिस्ट हुए हुए, अगर एबल आर नहीं है तो आप इसमें से भी देख सकते हैं। बट बेस्ट आई वुड एडवाइस कि आप अपने बच्चे को एक पूरा दिन या 2-3 दिन ऑब्जर्व करें, लिख लें कौन सी चीजें बच्चा कर सकता है, कौन सी चीजें नहीं कर सकता, और फिर आप बैठ के सोचें कि मेरे ख्याल में क्या सबसे जरूरी स्किल है इस वक्त जो मेरे बच्चे को आनी चाहिए। अगर वो सीनियर ऊपर नीचे चल चल नहीं सकता, वो आपको लगता है जरूरी है, वहां से शुरू करें। अगर बच्चा खुद कांटा नहीं उठा सकता, आपको लगता है वो जरूरी है, तो उधर से शुरू कर लें, ठीक है। ये आपकी भी थोड़ी जजमेंट कॉल है कि आपको क्या लगता है कि इस उम्र पे आपके बच्चे को क्या स्किल आनी चाहिए, वो किधर है इस वक्त। अगेन वही बात है, याद रखें, अगर आपके बच्चे में इस वक्त लाइफ स्किल्स नहीं है, इसका ये नहीं मतलब कि बच्चा नहीं सीखेगा, वो सीख जाएगा और लाइफ स्किल्स आ जाएंगी। आप बस चुन लें कहाँ से आपने शुरू करना है सिखाना, और वो अपने लेसन प्लान में डाल दें। टीचिंग सेल्फ हेल्प स्किल्स, ठीक है। टीचिंग सेल्फ हेल्प स्किल्स इज वन ऑफ द इजिएस्ट थिंग्स टू डू। मैं ये बात क्यों कह रही हूँ कि आसान है, इसीलिए आसान है क्योंकि इसके लिए आपको कोई वो रिसोर्सेज नहीं चाहिए। ये जिसका डे टू डे लिविंग में आप ये चीजें सिखा सकती हैं। फर्स्ट करें, पैंट्स अप डाउन सिखाना है, तो जब भी आप अपने बच्चे को वॉशरूम लेके जाएं, उसको सिखाएं, फुल फिजिकल प्रॉम्प्ट से शुरू करें अगर उसको नहीं आ रहा, फिर ग्रेजुअली प्रॉम्प्ट फेड आउट करें। अगर आप यूटेंसिल का इस्तेमाल सिखाना चाह रही हैं, तो आप क्या कर सकती हैं, आप और प्लेस के प्लेट कहाँ रखनी है, आप पेपर लें, उस पर ड्रॉ कर लें, प्लेट कांटा छुरी वो रखते हैं अपनी टेबल पे, रोज अपने बच्चे के साथ जाएं, प्लेट लेके आए किचन से उधर रखें मैट पे, फिर कांटा लेके आए वो रखें, छुरी लेके आए वो रखें। ये 3 दफा दिन में करेंगे, नाश्ते पे और दोनों लंच और डिनर पे, तो आहिस्ता आहिस्ता बच्चा ये सीख जाएगा। सेल्फ ग्रूमिंग स्किल जो है, बाल ब्रश करना, दांत ब्रश करना, इसके लिए भी सारी चीजें घर में होती हैं, वो आप एक रूटीन में ना प्रॉम्प्ट करें अपने बच्चों को और ये साथ साथ सिखाना शुरू कर दें। अक्सर पेरेंट्स जब लेसन प्लान में टॉयलेटिंग स्किल्स पे आते हैं ना, उधर पेरेंट्स बहुत स्ट्रगल करते हैं, वो उनको बहुत मुश्किल लगता है। पर काफी सेंटर्स पाकिस्तान में अब हेल्प भी करते हैं, और टॉयलेटिंग का ये है, काफी अब वीडियोस ऑनलाइन है, ये जिसका एक एलमोस्ट 40 टाइम है, और सोशल स्टोरीज भी हैं। अगर आप इनकी हेल्प लें, अपने बच्चे बच्चों को दिखाएं, तो इससे बहुत हेल्प हो जाता है, बच्चा विजुअली देख सके व्हाट इज एक्सपेक्टेड ऑफ देम। अक्सर फर्स्ट करें, आप बोल रही हैं कि चलो बाथरूम जाएं, कमोड पे बैठो, आप बोल तो रही हैं, पर मे बी विजुअली बच्चे के दिमाग में उसको प्रोसेस नहीं हो रहा कि आप चाह क्या रही हैं। तो आप जब उसको स्टोरीज के थ्रू या वीडियोस के थ्रू दिखाएंगी, तो बच्चे को मजीद समझ आएगी कि आप चाह क्या रहे हैं बच्चे से। तो दिस विल मेक आपकी भी जिंदगी आसान होगी, बच्चे के लिए भी आसानी होगी। फिर
आखिरी जो है मोटर स्किल्स, मोटर स्किल्स में सारी वो फाइन मोटर ग्रॉस मोटर स्किल्स आ जाती हैं जो हर इंसान को आनी चाहिए एक्चुअली। वही बात है, प्लीज हमेशा चेक करें आपका बच्चा कहाँ पे है हर स्किल में, ठीक है। स्टार्ट फ्रॉम अ बेसिक मोटर स्किल एंड मूव योर वे अप। अगर आपको लगता है आपका बच्चा वो पेग पेग्स ओपन क्लोज कर सकता है, फाइन, वो अपने लेसन प्लान में डालें, वो 2 दिन में वो बच्चा मास्टर कर लेगा, आगे ले जाए। इस तरह आपकी भी कॉन्फिडेंस बढ़ेगी, बच्चे की भी कॉन्फिडेंस बढ़ेगी, क्योंकि उसको लगेगा देखे मुझे तो ये आता है, अब मैं नेक्स्ट लेवल पे जा रहा हूँ। आपको भी अच्छा लगेगा कि मेरे बच्चे को ये आता है, नेक्स्ट लेवल पे चला जाएगा। ये एक रिसोर्स है, इसमें सारे माइलस्टोन्स दिए हुए मोटर स्किल्स के विच यू कैन यूज। एबल्स नहीं है तो आप इसके मुताबिक भी चल सकते हैं। अगेन, आप अपने बच्चे को ऑब्जर्व करें, देखें कौन से मोटर स्किल्स नहीं है, उनसे आप स्टार्ट कर लें। ग्रॉस मोटर स्किल प्लानिंग, अगेन ग्रॉस मोटर स्किल्स, सारे आपके जो बड़े मसल्स की मूवमेंट है ये सारी ग्रॉस मोटर स्किल्स में आ जाती है। फिर इसके लिए आप, इस लेसन प्लान के लिए आपको कोई महंगे रिसोर्सेज की जरूरत नहीं है, वर्कशीट्स की उस तरह जरूरत नहीं होगी। फर्ज करें अगर आपने जंप डाउन सिखाना है तो आप घर में अपने कोई भी इस तरह एलिवेटेड सरफेस देख लें, अगर एक सीढ़ी ऊपर देख लें, उधर से अपने बच्चे को सिखाएं जंप डाउन किस तरह करना है। अगर बच्चा घबरा रहा है या नहीं करना चाह रहा तो आप मॉडल करें, आप पहले जंप करें, उसको दिखाएं कि कुछ नहीं होता, उसको इनकरेज करें और रीएनफोर्सर यूज करें। तो आपके नेचुरल एनवायरनमेंट में, आप अपने अभी भी कमरे में इर्द गिर्द देख लें, बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जिससे आप ग्रॉस मोटर स्किल सिखा सकते हैं अपने बच्चों को। और वही बात है, थिंक आउट ऑफ द बॉक्स। अगर कैच कैच सिखाना है आपने, आपके लेसन प्लान में ये है कि मैंने इस महीने कैच कैच सिखाना है, तो आप फिर बैठ के सोचेंगे किस तरह मैं और एंगेजिंग कर सकते हैं अपने बच्चे के लिए। अगर रोज आप बॉल फेंकेंगे उसको, बोलेंगे कैच करो कैच करो कैच करो, उससे नहीं हो रहा होगा तो वो भी फ्रस्ट्रेट होगा। तो ऑलवेज ट्राई के थिंक ऑफ न्यू एंड इनोवेटिव वेज कि किस तरह आप चीजों को थोड़ा फन और इंटरेक्टिव कर सकते हैं। फाइन मोटर स्किल्स आ गए, ये पर्सनली आई रियली एंजॉय फाइन मोटर स्किल्स बिकॉज इसमें आप बहुत इंटरैक्टिव तरीके से फाइन मोटर स्किल्स सिखा सकते हैं। फिर आप डिसाइड करें कि कहाँ से शुरू करना है। मैंने एक एग्जांपल दिया जस्ट टू डेमोन्स्ट्रेट कि किस तरह आप एक्टिविटी को एंगेजिंग कर सकते हैं। Z9 जो स्किल है, इट्स कॉल्ड क्लोथ्स पिन ऑन अ लाइन। इसका ये मतलब वो जो क्लोथ्स पेग्स नहीं होते, ये किस तरह बच्चे को सिखाने वो लाइन पे लगाने के लिए। तो आप क्या कर सकते हैं इसके लिए, एक कागज लें, उस पे आप कपड़े ड्रॉ कर लें, ठीक है। फिर अपने बच्चे के साथ बैठ जाएं, कलर्स ले लें, उसका हाथ पकड़ लें या उसको स्क्रिबल करने दें, कलर करने दें। फिर आप वो कपड़े काट लें मिलके। अगर बच्चे को सीजर कटिंग नहीं आती, फुल फिजिकल प्रॉम्प्ट के साथ उसकी हेल्प करें, वो कपड़े काट लें। फिर एक आप डोरी ले लें, रस्सी ले लो, घर में लगा लें, बांध लें और फिर बच्चे को सिखाएं, आ जाओ बच्चे लेट्स गो पुट द क्लोथ्स ऑन द लाइन। वो जो आपने कागज से कपड़े काटे हैं वो ले लें और वो पेग लेके लगाएं एंड से वाओ गुड जॉब, वो देखो आपने लगा लिया, पेग लगा लिया। तो जो आपके नेचुरल एनवायरनमेंट में चीजें हैं ना, वो सारी आप इस्तेमाल करें टू टीच योर चिल्ड्रन फाइन मोटर स्किल्स। ये फाइन मोटर स्किल्स बाद में हर चीज में जरूरी होता है, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हर बच्चे की ये डेवलप हो और हम थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगाएं ये चीजें सिखाने के लिए। अनदर ग्रेट वे, मैं पेरेंट्स कहती हूँ शुरू में ही ना घर में मिलके अपने बच्चे के साथ प्लेडो बना लें। प्लेडो इज अ ग्रेट टूल, उसके बहुत सारे फायदे हैं फाइन मोटर स्किल्स सिखाने के लिए। आई हैंड कोऑर्डिनेशन, हैंड मसल स्ट्रेंथ, सारा प्लेडो के थ्रू होता है। एंड अगर आप घर में बना लें, बच्चा बच्चे की अगर माउथिंग है वो थोड़ा खा भी ले तो इट्स नॉट डेंजरस, वो सेफ रहता है बच्चे के लिए। अगेन, ट्राई टू मेक लर्निंग फन फॉर योर चिल्ड्रन, दैट विल हेल्प देम रिमेन एंगेज्ड एंड लर्न मच फास्टर। थिंक आउट ऑफ द बॉक्स, जितने आइडियाज हैं वो इस्तेमाल करें।
आपका बच्चा ज्यादा जल्दी सीखेगा। नाउ इट्स दैट्स द एंड ऑफ द प्रेजेंटेशन। क्वेश्चंस, जितने भी क्वेश्चंस हैं अब मैं ले सकती हूँ। थैंक यू सो मच सबीन। पेरेंट्स काफ़ी उनके लिए ये सेशन हेल्पफुल रहा है। उनके से कमेंट्स में उन्होंने अपने बताया कि जी हमारे लिए ये काफ़ी हेल्पफुल रहा है और काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी हैं। कुछ पेरेंट्स ने लिखा हुआ है क्योंकि हम उनको खुद मौका देते हैं बोलने का, लेकिन पेरेंट्स कह रहे हैं कि जी चैट बॉक्स से भी आप क्वेश्चंस बोलें। मैं शुरू में पहले कुछ क्वेश्चंस चैट बॉक्स से पूछ रही हूँ जिन पेरेंट्स ने, फिर हम बारी बारी बाकियों को भी मौका देंगे। ये मरियम है, ये कह रही है कि जी माई चाइल्ड डजेंट वॉन्ट टू होल्ड पेंसिल, रादर ही एंजॉयज कलर पेंसिल, ही हेट टू राइट, व्हाट टू डू, ही इज 5 एंड इवन इन स्कूल। आप रिपीट कर सकती हैं, आपकी आवाज थोड़ी कट जी रही जी थी। जी जी मैं दोबारा बोलती हूँ। ये मरियम है, ये क्वेश्चन पूछ रही हैं, माई चाइल्ड डजेंट वॉन्ट टू होल्ड पेंसिल, रादर ही एंजॉयज कलर पेंसिल, He hate to write. What to do? He is 5 and even in school. ठीक है, आप जरा मरियम, आप जरा पहले तो देखें कि why does he hate to write? ये शुरू से does he hate to write या स्कूल में बहुत ज्यादा प्रेशर इस पे डाल रहे हैं इसीलिए अब वो रेजिस्टेंट हो गया है राइटिंग करने के लिए। आप एक दफा यू हैव टू एस्टेब्लिश दिस to come up with a workaround for this. In the meantime, देखिए अगर वो कलर पेंसिल के साथ लिख रहा है इसका मतलब वो लिख सकता है और वो करना भी चाह रहा है। It's just we have to figure out how to bring him from color pencil to pencils. तो आप gradually color pencils को fade out करें। आप उसको बोले अच्छा चलो बच्चे आपने इस कलर पेंसिल के साथ, सॉरी पेंसिलें अपनी, अगर आपने कलर पेंसिल के साथ करना है काम तो आप पहले एक लाइन मुझे पेंसिल से लिख के दो फिर हम कलर पेंसिल पे जाएंगे। ठीक है, he has to understand that to get what he wants, he should first do the work that's needed. पहले पेंसिल से लिखो फिर कलर पेंसिल से लिखेंगे और फिर ग्रेजुअली आप वो कलर पेंसिल फेड आउट कर दें। और ये जो है ये एक दफा में नहीं डेवलप होगा, इट विल टेक सम टाइम बट वो इवेंचुअली आ जाएगा स्किल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कायनात हसन का, वो कह रही है इफ अ चाइल्ड डजंट अंडरस्टैंड एनी ऑफ योर इंस्ट्रक्शन देन हाउ कैन वी मेक हिम लर्न। सभी ने आपको क्वेश्चन देखिए वो ठीक जी जी आवाज वीडियो बंद कर देती हूँ, आई थिंक वो इंटरनेट में मसला है। देखिए अगर बिल्कुल कमांड फॉलोइंग नहीं है तो आपको फिर वही बात है, बिल्कुल बेसिक से शुरू करें, बिल्कुल कोई आसान टास्क पिक करें अपने होम एनवायरनमेंट में, डोंट स्टार्ट विद एनीथिंग कॉम्प्लिकेटेड। आप बिल्कुल आसान चीज से यू कैन स्टार्ट, फर्ज करें जो भी आप आपके बच्चे का नाम है स्कूल है जाओ वो पानी लेके आओ, वो नहीं जा रहा, आप बार बार फुल फिजिकल फॉर्म के साथ उसको लेके जाए पानी, उसके हाथ, put your hands over his hands, make him pick up the water and bring it back, and then tell him good job, you listen to me, आपने मेरी बात सुनी, ये लो ये मार्कर आपको अच्छा लगता है इसके साथ थोड़ी देर खेल लो। ये आपको repetitively वही बात है, consistently आपको ये चीजें करनी होंगी तभी वो स्किल आएगा। और वही बात है अगर कुछ नहीं कर रहा डोंट वरी वो सीख लेगा करना, इट्स जस्ट आपको थोड़ा कंसिस्टेंसी से काम करना होगा उसके साथ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है इफ अ चाइल्ड डजंट टेक इंटरेस्ट इन टॉयज ब्लॉक्स एनीथिंग, ही जस्ट वांट्स अ पीस ऑफ पेपर और थ्रेड एंड प्ले विद इट एंड रिमेन्स लॉस्ट ऑन इट, ब्लॉक्स कहने पे बना लेगा बट उस तरह इंटरेस्ट नहीं लेगा, एज इट इज सेट प्ले इज वर्क फॉर एन ऑटिस्टिक चाइल्ड। ये महविश का सवाल है। देखिए आपको फिर देखना होगा कि वो क्यों इस बिहेवियर में एंगेज कर रहा है, इस बिहेवियर का ऑलवेज वी से इन एबीए एज वेल के हर बिहेवियर का फंक्शन होता है। अगर आप अपने बच्चे को बिठा रही हैं काम के लिए और वो थ्रेड और पेपर के साथ खेल रहा है, आप यू नीड टू आइडेंटिफाई कि इस बिहेवियर का फंक्शन क्या है, वो एस्केप करना चाह रहा है, सेंसरी है, उसको किसी चीज का एक्सेस चाहिए। आप ये फंक्शन जब एक दफा एस्टेब्लिश कर सकेंगे तभी हम एक इंटरवेंशन बना सकेंगे।
बिकॉज अ लॉट ऑफ टाइम्स चिल्ड्रन दे एंगेज इन बिहेवियर्स फॉर अ रीजन. ये ऐसा कभी नहीं होता कि बच्चा बिना वजह किसी बिहेवियर में एंगेज कर रहा है, और अगर वो काम नहीं करना चाह रहा है इट मीन्स कि वो एस्केप करना चाह रहा है. सो वी हैव टू पुट एन इंटरवेंशन इन प्लेस कि आप बच्चे को बोलेंगे अच्छा आप 5 मिनट बैठो, शो मी दिस पीस ऑफ पेपर एंड देन यू विल बी अलाउड टू प्ले विद द स्ट्रिंग फॉर 5 मिनट्स. तो हर बिहेवियर का एक दफा आप फंक्शन एस्टेब्लिश कर लेंगी ना, यू विल बी एबल टू रिप्लेस दैट बिहेवियर. Okay, next question hai, what if a child starts hitting in between token board tasks, how to stop him? Dekhe again, wohi baat hai, you have to know the function of the behavior. Bachcha kyun maar raha hai? Agar woh escape karne ke liye maar raha hai na, that means you first have to teach the child ki jab bachcha thak gaya ya wants a break from the task, he should show you the white paper and you'll give him a 2 minute break. Phir woh nobat hi nahi aayegi ki woh maarega. तो ऑलवेज ये सब पेरेंट्स के लिए बहुत जरूरी है. ऑनलाइन आर्टिकल्स भी बहुत है ऑन फंक्शन ऑफ बिहेवियर, डू रीड दैट, बिकॉज अक्सर बच्चे स्पेशली ड्यूरिंग सेशन अगर वो मार रहे हैं, रो रहे हैं, चीख रहे हैं, थूक रहे हैं, दे आर डूइंग इट आइदर टू एस्केप, टू गेट एक्सेस टू समथिंग, टू गेट अटेंशन, या सेंसरी भी हो सकता है. जब आप लोग एक दफा वो बिहेवियर का फंक्शन एस्टेब्लिश कर लेंगे तो उसका रिप्लेसमेंट बिहेवियर वी कैन पुट इन प्लेस एंड उससे फिर बच्चा बेहतर कम्युनिकेट कर पाएगा. और अक्सर बच्चे इन बिहेवियर्स में एंगेज करते हैं बिकॉज दे डोंट नो हाउ टू कम्युनिकेट इवन. तो आप उनको अल्टरनेटिव मीन्स सिखाएंगे तो ये बिहेवियर्स ऑटोमेटिकली सबसाइड हो जाएंगे. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, माय चाइल्ड इज अनेबल टू एडजस्ट प्रपोजिशंस इन उर्दू एंड इंग्लिश बोथ, हाउ टू टीच हिम प्रपोजिशंस? आपको आवाज आई सभी? मैं ट्राइंग कि मैं कैमरा बंद कर दूं, बड़ी लाइन कट रही है, वो खुल ही नहीं रहा. सर प्रेपोजिशन सिखाने में मसला है जी, वो यही कह रही हैं कि जी ही इज अनेबल टू एडजस्ट प्रेपोजिशंस इन उर्दू एंड इंग्लिश बोथ. देखिए इसका फिर ये हल है, हो सकता है द चाइल्ड इज अनेबल टू अंडरस्टैंड द प्रेपोजिशंस. आप अगर फिजिकली डेमोन्स्ट्रेट करके बच्चे को प्रेपोजिशन सिखाएं, हो सकता है द चाइल्ड विल बी बेटर एबल टू पिक अप प्रेपोजिशंस. क्योंकि प्रेपोजिशंस थोड़ा एडवांस्ड कॉन्सेप्ट है फॉर किड्स टू पिक अप. यूजली वी डेमोन्स्ट्रेट द प्रेपोजिशंस टू चिल्ड्रन, उससे फिर बच्चे बेहतर सीख जाते हैं प्रेपोजिशंस का कॉन्सेप्ट. तो आप अगर उसको दिखाएं डिफरेंट प्रेपोजिशंस एंड आस्क हर टू डेमोंस्ट्रेट देम टू यू ना, हो सकता है वो फिर बेहतर सीख जाए. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, माय बॉय वांट्स टू बी सोशल बट ड्यू टू लेस स्पीच नो कजन वांट्स टू प्ले, दैट टाइम डिफिकल्ट टू मेक अंडरस्टैंड हिज कजन्स, हाउ टू टीच नॉन आर्टिस्टिक किड्स टू बी फ्रेंडली विद ऑटिस्टिक? ये तो मेरा ख्याल से देखिए ये अक्सर मसला होता है बिकॉज इट्स वेरी हार्ड टू मेक टिपिकल चिल्ड्रन अंडरस्टैंड कि ये बच्चा ऑटिस्टिक है और उसकी सोशल स्किल्स थोड़ी लैकिंग है. पर आपको यू विल हैव टू ट्राई टू फाइंड कि एक ऐसा बच्चा आपको मिल जाए हु इज विलिंग टू प्ले विद योर चाइल्ड और इंटरैक्ट विद योर चाइल्ड. आप उस बच्चे को भी मोटिवेट करें, उसको कोई रीइंफोर्समेंट दे दें टू प्ले विद योर चाइल्ड, बिकॉज आखिर वो दूसरा भी बच्चा है एंड ऑब्वियसली चिल्ड्रन प्रिफर टू इंटरैक्ट विद चिल्ड्रन हु आर मोर वोकल. तो आप दोनों के लिए कोई रीइंफोर्समेंट चुन लें, अपने बच्चे के लिए और दूसरे बच्चे के लिए, जो चीज उनको बहुत अच्छी लगती है, और उसी चीज के ऊपर उनकी बॉन्डिंग करवा लें. अगर छोटा बच्चा है आप सेंसरी टब बनवा लें, पानी डाल लें उसमें, हर मोस्ट चिल्ड्रन लाइक वाटर अगर कोई सेंसरी इशूज नहीं है, उसमें हैव बोथ प्ले टुगेदर. इवन अगर पूरा दोनों बातें ना कर रहे हो, आपके बच्चे की वो कैबुलरी थोड़ी लिमिटेड है, इट्स फाइन. द एम इज कि वो इंटरेक्शन तो एस्टैब्लिश हो दोनों बच्चों में. ओके, दानिया आमिर प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ और आप क्वेश्चन पूछें. दानिया आमिर आर यू देयर? नेक्स्ट लेते हैं,
सईदा फरी, आप प्लीज अनम्यूट योर सेल्फ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम दानिया। मेरे कुछ क्वेश्चन हैं, वैसे तो खैर काफी क्वेश्चन का आपने आंसर दे दिया, लेकिन एक दो क्वेश्चन ये हैं। पहला तो ये है कि अगर मैं क्या करूँ अगर मेरा बच्चा हर काम के लिए मुझे नो कर रहा है, लाइक इज ही गेट स्टबर्न, अगर उसको हम रीइंफोर्सर भी दे रहे हैं और उसके बावजूद, वैसे नॉर्मली वो काफी चीजों के लिए रीइंफोर्सर यूज करो तो वो मान जाता है, लेकिन कुछ चीजों में वो बिल्कुल स्टबर्न हो जाता है, एक उसके लिए क्या करे। सेकेंडली, अगर बच्चा, जैसे मेरे बच्चे की थेरेपीज होती है, वो एक प्रॉपर क्लासरूम में जाता है और वहां तो वो तमाम एक्टिविटीज परफॉर्म कर रहा है, लेकिन जब मैं उसको वही एटमॉस्फेयर घर पर दे रही हूँ, वही चीजें घर पर दे रही हूँ, तो वहां वो रिफ्यूज कर रहा है, वो बैठने को तैयार नहीं है। तो क्या इसका रीजन ये है कि जो वहां उसको सिखा रहा है, मतलब अगर उसको सिखा रहा है जो भी ट्रेनर है, वो उसके साथ एडजस्ट हो रहा है लेकिन मेरे साथ एडजस्ट नहीं हो रहा, तो उसके परफॉर्म ना करने की वजह क्या है, उसके लिए मैं क्या कर सकती हूँ। एक और ये कि एक ब्लॉक और पजल से मेरा रिलेटेड क्वेश्चन है, वैसे तो मेरा बच्चा अलहमदुल्ला सारी एक्टिविटीज परफॉर्म कर लेता है, लेकिन अगर मैं उसको ब्लॉक या पजल दे रही हूँ तो वहां वो अचानक एग्रेसिव हो जाता है, वो अटेम्प्ट करने के लिए तैयार नहीं होता। अगर मैं उसको रीइंफोर्सर चेंज करके भी दे रही हूँ, जो उसकी फेवरेट चॉकलेट है वो भी दे रही हूँ, तो वो ब्लॉक या पजल करने के लिए रेडी ही नहीं हो रहा, तो उसके लिए क्या मैं वेट करूँ या मैं उसको रोजाना ट्राई करती रहूँ कि वो कभी तो परफॉर्म करेगा, क्योंकि वो बस ब्लॉक और पजल लेता है हाथ में लेकिन वो लगाने के लिए तैयार नहीं हो रहा है। इवन मैं दो में असिस्ट भी कर रही हूँ और उसको रीइंफोर्सर भी। एक और ये कि अगर बच्चे को हम परफॉर्म करवा रहे होते हैं तो बच्चा सिर्फ हमारे साथ ही इंटरेक्ट कर रहा है, लाइक फैमिली मेंबर्स के साथ सोशलाइज है तो वो वहीं इंटरेक्ट कर रहा है, वो किसी और के साथ करने को तैयार ही नहीं हो रहा। अगर मैं फॉर एग्जाम्पल मैं घर में दावत रखती हूँ, लोगों को इसीलिए बुला लेती हूँ कि मेरा बच्चा शायद इन लोगों से आज नहीं कल नहीं परसों कोई एक दिन आएगा जिस दिन वो एडजस्ट हो जाएगा, लेकिन वो मैं उनको बच्चों को बुला रही हूँ, उन बच्चों को मैं रीइंफोर्सर भी दे रही हूँ और अपने बच्चे को भी दे रही हूँ, लेकिन वहां मेरा बच्चा सोशल होने के लिए किसी तरह तैयार नहीं है, तो मैं उसके लिए क्या क्या करूँ कि वो थोड़ा सा सोशलाइज होना शुरू हो। थैंक यू सो मच, मेरे क्वेश्चन थे। ये सेइंग नो जो कहता है, आपको थोड़ा मुझे बताना होगा कि ये किन सिनारियोज में कर रहा है, क्यों कर रहा है, तो इसके बारे में मैं आपसे बाद में भी बात कर सकती हूँ, बिकॉज दिस विल बी अ लॉन्ग डिस्कशन। दूसरा जो आपका पॉइंट था कि बच्चा सेंटर में कर रहा है काम पर आपके साथ नहीं कर रहा, देखेंगे अक्सर होता है, दिस इज नॉट जस्ट एन इशू विथ यू, आप अगर टिपिकल भी अपने बच्चों को देखें, काफी बच्चे जो है स्कूल में बहुत वेल बिहेव्ड होंगे, जब घर आएंगे वो उस तरह वेल बिहेव नहीं होंगे, एंड स्पेशली विद द मदर। और इसकी ये वजह है कि योर चाइल्ड नोज के वो किस एक्सटेंड तक आपको पुश कर सकता है और आप गिव अप कर जाएंगे। जो सेंटर वाले हैं दे विल स्टे फर्म ऑन व्हाट नीड्स टू बी डन, वो उसको प्रॉम्प्ट करेंगे, वो रीइंफोर्सर यूज करेंगे, वो जब तक टास्क नहीं करेगा दे विल कीप एट इट। पर आप बिकॉज यू आर हिज मदर, ही नोज अगर मैं बहुत एक्सेसिवली रोऊं या मारूं या चीखूं अम्मी ने मुझे छोड़ देना है, इसीलिए चिल्ड्रन मोर सेंसिटिव इन सोशल एनवायरनमेंट्स और इन अ फॉर्मल एनवायरनमेंट। ये ब्लॉक्स और पजल्स की जहां तक बात है, हो सकता है यू फील मे बी इज नॉट रेडी फॉर इट राइट नाउ, लेवल पे चली जाए या यूज सम अदर मीन्स टू टीच द ब्लॉक्स एंड द पजल्स। Maybe वो जो fixed pieces हैं puzzle, he doesn't like those or those are not suitable for him. आप कोई और puzzles बना लें, उससे try कर लें। और blocks के भी different varieties आती हैं, उनसे पहले try कर लें। और जहाँ तक social skills की बात है, आपका बच्चा, उसकी एज क्या है इस वक्त? 3 years है मैम। 3 years, लेकिन 3 years के बच्चे बहुत छोटे होते हैं, आप टिपिकल भी 3-year-old को देख लेना, अक्सर दे डोंट फॉर्मली इंटरैक्ट विद पीपल अराउंड देम, कुछ एक्सट्रोवर्टेड होते हैं जो नेचुरली बाय बर्थ आर वेरी सोशल बेबीज, बट वेरी फ्यू 3-year-olds विल बाय देमसेल्व्स इंटरैक्ट विद पीपल। तो ये सोशल स्किल्स आप जो कर रही हैं, यू इनवाइटिंग पीपल ओवर, प्ले डेट्स अरेंज कर रही हैं, ये आप करती जाएं एंड बी द मीडिएटर, ये सोशल स्किल्स आहिस्ता आहिस्ता आ जाएंगी उसमें। अभी वो 3 years का है, वो वैसे ही इज अ बिट यंग, सो डोंट वरी अबाउट दैट, वो आहिस्ता आहिस्ता आप प्ले डेट्स अरेंज करें, जिस तरह आप री एनफोर्सर यूज कर रही हैं वो करती जाएं, ही विल पिक अप दिस स्किल। ओके, नेक्स्ट सईदा फरी, आप प्लीज अनम्यूट कर लें। और पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है प्लीज एक ही क्वेश्चन पूछें और प्रिसाइजली पूछें।
ताकि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस ले सकें हम लोग। सईदा फरी प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। ओके बुशरा दाऊद। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वेरी हेल्पफुल सेशन। मेरे छोटे छोटे प्रिसाइज क्वेश्चन हैं, तीन हैं बट वेरी प्रिसाइज। क्वेश्चन नंबर वन, आपने क्रिएटिव लर्निंग के बारे में बात की, इज देयर एनी रिसोर्सेज, फेसबुक ग्रुप्स, व्हाट्सएप ग्रुप्स, जहाँ पे पेरेंट्स आप बताएं कि हमने ये स्किल इस तरह क्रिएटिवली बच्चे को सिखाया। अगर वो ऐसे कोई रिसोर्सेज आपको पता हैं तो प्लीज़ वो शेयर करें। सेकेंडली, अगर आपका बच्चा उस तरह बिहेव नहीं कर रहा जैसे आप एक्सपेक्ट करते हैं या नेगेटिवली बिहेव करता है, तो क्या आप उसको नेगेटिव रीइन्फोर्समेंट दें या आप उसको कोई एक्शन ना दें। नंबर थ्री, जब बच्चा ब्लॉक्स या पजल्स या जो ऐसी छोटी छोटी चीजें होती हैं, अगर आप उन्हें दें, माय सन हैज ऑब्सेशन ऑफ लाइनिंग थिंग्स, तो वो उसे कुछ सीखने से पहले उसको लाइन करना शुरू हो जाता है। सो हाउ डू आई ब्रेक दैट बिहेवियर? थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। As far as the resources go, I have made a list of resources. Hopefully, you should find something useful there. I haven't come across any specific page that targets creative learning, but I'm sure if you Google it, you should be able to find a number of resources. Agla jo aapne negative behaviors ka kaha hai, it brings me back to the same point. Why is your child engaging in those negative behaviors? Wo bila wajah nahi kar raha, there has to be some reason. Aap online dekh le, wo QABF, there's a form called questions about behavior function. वो आप डाउनलोड कर लें, इट्स अ वेरी सिंपल फॉर्म, फिल इट इन एंड यू विल गेट एन आइडिया व्हाई योर चाइल्ड इज एंगेजिंग इन दैट नेगेटिव बिहेवियर। वंस यू नो व्हाई योर चाइल्ड इज एंगेजिंग इन द बिहेवियर, यू विल बी इन अ वेरी गुड पोजिशन टू फिगर आउट हाउ टू डिक्रीज दैट बिहेवियर। इफ योर चाइल्ड फर्स्ट केयर इज थ्रोइंग अ टैंट्रम, इज स्क्रीमिंग, इज शाउटिंग टू गेट योर अटेंशन, सो यू नो नाउ के ही इज डूइंग इट टू गेट माई अटेंशन। सो बिफोर ही एंगेजेस इन दिस बिहेवियर, आप उससे पहले ही इसको 2-3 मिनट एक्सक्लूसिव अटेंशन दे दिया करें। अगर ही इज एंगेजिंग इन दिस नेगेटिव बिहेवियर टू गेन एक्सेस टू अ टॉय, उसको वो टॉय मिल नहीं रहा, ही डजंट वांट टू एक्सप्रेस हिमसेल्फ, बट यू अंडरस्टूड दैट दिस इज द रीजन, सो यू कैन टीच हिम एन ऑल्टरनेटिव टू आस्क फॉर दैट टॉय, टीच हिम हाउ टू पॉइंट टू गेट इट, टीच हिम टू शो यू अ पिक्चर ऑफ द टॉय, तो ये ऑटोमेटिकली वो नेगेटिव बिहेवियर सबसाइड कर जाएंगे। जहां तक जो लास्ट पॉइंट है कि ही लाइंस अप टॉयज, देखिए आई एम श्योर यू आर अवेयर अ लॉट ऑफ ऑटिस्टिक चिल्ड्रन एंगेज इन रेपिटेटिव बिहेवियर्स फॉर इमोशन रेगुलेशन टू हेल्प देमसेल्व्स डील विद डिफिकल्ट सिचुएशंस। सो नॉर्मली दिस इज अ पर्सनल नाउ चॉइस ऑफ माइंड दैट इफ इट्स नॉट डिसरप्टिंग द चाइल्ड्स लर्निंग देन लेट देम डू इट। आप एज एन एडल्ट भी देखें, आप अपने इर्द गिर्द देखें, देयर विल बी एडल्ट्स फीमेल्स जो अपने बाल एंग्शियस होती हैं, अपने बालों के साथ खेल रही होंगी, या देयर एडल्ट्स जो हु विल बी मूविंग देयर लेग्स अ लॉट व्हेन दे आर स्ट्रेस्ड। इसी तरह के जो बच्चे होते हैं, दे लाइन अप थिंग्स, हैंड फ्लैपिंग, दे डू दीज थिंग्स टू रेगुलेट देयर इमोशंस। सो इफ इट्स नॉट इंटरफियरिंग विद हिज लर्निंग, आई वुड से लेट हिम डू इट राइट नाउ, because if you break this, he may he'll replace it with some other behavior that could be even matlab wo aur bhi detrimental ho sakta in your eyes. Okay, Iram Khalid, please unmute yourself. Hello, assalam alaikum. Mera ek already questions unhone pooch liye hai. Mera question ye hai कि मेरे बेटे को पहले जो बिहेवियर थेरेपिस्ट थी वो मोबाइल यूज करती थी, स्क्रीन टाइम देती थी, क्योंकि वो उसका रीइंफोर्सर था। तो क्या हम यूज कर सकते हैं मोबाइल, इससे बच्चे का जो स्क्रीन टाइम है वो इफेक्ट नहीं होगा, बच्चा उसका एडिक्ट नहीं होगा क्या? इसके बारे में थोड़ा सा आप बता दें, थैंक यू। देखें, अगेन इट डिपेंड्स कि वो किसका इस्तेमाल हो रहा है। रीइंफोर्सर्स में एडिबल्स भी जो होते हैं, वी नॉर्मली डिस्करेज देम, बट इनिशियली यू कैन यूज देम। आप अगर कुकी यूज करेंगे तो उसके छोटे छोटे पीस करके यूज करें। अब इफ द थेरेपिस्ट इज यूजिंग स्क्रीन टाइम एज अ रीइंफोर्सर, दैट्स फाइन, एज लॉन्ग एज वो घंटा घंटा ना दे रही हो स्क्रीन टाइम, समझ रही हैं आप? इफ द स्क्रीन इज फॉर अ फ्यू सेकेंड्स और फॉर अ मिनट एट मैक्स, तो दैट्स ओके। अगर हर दफा वो 10-15 मिनट के लिए स्क्रीन टाइम दे रही है बच्चे को, देन इट्स अ प्रॉब्लम, बिकॉज थ्रू आउट द सेशन पे वो एक घंटा स्क्रीन टाइम ही हो जाता है।
So it depends how it's used. If it's used for small, small intervals, that's okay then. मैम यहाँ पे मैं कुछ बोलना चाहूंगी प्लीज. जी जी मैम मैंने यहाँ पे आपका जो सेंटर है यहाँ पे मैंने अपने बच्चे को भेजना स्टार्ट किया था. शुरू में बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट आ रही थी, फिर बीच में उन्होंने यही यही वाली टेक्निक यूज की थी, बिकॉज उसका भी जो है ना वो राइम्स में और राइम्स इन री इन्फोर्सर थे उसके, तो उन्होंने स्क्रीन के साथ उसको यूज करना शुरू किया क्योंकि वो सिट बैठ नहीं रहा था, उसका सिटिंग टॉलरेंस का प्रॉब्लम था. लेकिन उन्होंने फिर बाद में उसको इतना बढ़ा दिया कि उसमें जो है ना वो इम्प्रूवमेंट जो आ रही थी वो बंद हो गई. शुरू में बहुत उम्दा इंप्रूवमेंट आई, वो वर्ड्स रिपीट कर रहा था, उसकी इमिटेशन स्किल्स बहुत अच्छी हो गई थी, वो खुद इंगेज करने लगा था. लेकिन एकदम से जब उन्होंने ये स्क्रीन वाला स्टार्ट किया तो वो एकदम से ड्रॉप हुआ और उसमें अग्रेशन भी आया. तो मैंने उनको बताया तो उन्होंने जो थेरेपिस्ट थी उन्होंने मुझसे कहा कि नहीं हम जो है ना फॉर द टाइम बीइंग देते हैं, लेकिन जैसे आप लोगों की स्क्रीन लगी हुई होती है तो मैं देख रही थी तो वो ज्यादा लंबा टाइम चल रहा था, तो उसकी वजह से फिर मुझे हटाना पड़ा उसका, वरना मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे थे. I would appreciate it अगर आप ये मुझसे ऑफलाइन प्राइवेटली बात कर लें, बिकॉज आई वॉज नॉट अवेयर ऑफ दैट. हम जनरली वी डिस्करेज द यूज ऑफ स्क्रीन. So if you have an issue or had an issue, aap agar personally mujhse baat kar le, I'll be happy to address it and sort it out for you. Okay, Tasneem, please unmute yourself or please aap log apni turn ka wait kijiye. Tasneem, please unmute yourself. Okay, Kiran Kamran. Assalamualaikum. मेरा क्वेश्चन ये है, मेरी बेटी जो है ना वो फंक्शनल प्ले नहीं करती है, मतलब अगर मैं बैठी हूँ साथ उसके साथ खेल रही हूँ, किचन से खेल रही हूँ या डॉक्टर से खेल रही हूँ, तो वो मेरे साथ तो खेल लेगी लेकिन वो खुद से नहीं खेलती, मतलब कुछ भी नहीं खेलती खुद से ना वो. बाकी वो और चीज़ों में बहुत अच्छी है माशाल्लाह, एकेडमिक्स में बहुत अच्छी है, ग्रॉस मोटर स्किल्स, फाइन मोटर स्किल्स सब उसकी बहुत अच्छी है, लेकिन उसे सिजर यूज करनी नहीं आती. तो आप मुझे ये बताएं कि सिजर हम बच्चों को कैसे यूज करवा सकते हैं और ऐसा कौन सी टेक्निक यूज करें कि बच्चा फंक्शनल प्ले खुद ही करे. देखिए फंक्शनल प्ले अगर आपके साथ कर रही है ना तो आप अपने आप को आहिस्ता आहिस्ता फेड आउट करें, डोंट एक्सपेक्ट कि वो ऑटोमेटिकली इंडिपेंडेंटली वो फौरन से फंक्शनल प्ले करना शुरू हो जाएगी. अगर वो अपने किचन सेट के साथ खेल रही है जब आप उधर हैं तो आप आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को फेड आउट करें, डोंट इमीडिएटली गेट अप एंड वॉक अवे एंड एक्सपेक्ट हर टू प्ले बाय हरसेल्फ. ये फंक्शनल प्ले और ये जो प्रिटेंड प्ले है दिस टेक्स अ बिट ऑफ टाइम टू एस्टेब्लिश और स्टेप वाइज इसको सिखाएं ये स्किल. और सॉरी दूसरा आपका क्या क्वेश्चन था, सीजर कटिंग का. सीजर कटिंग हमारे मार्केट में एक सीजर मिलती है वो ऑटोमेटिकली जब आप बंद करें ना वो खुद ही खुल जाती है, तो वी नॉर्मली स्टार्ट विद दैट, बिकॉज फिर उसमें यू फर्स्ट हैव टू फुल फिजिकल प्रॉम्प्ट के साथ आप बच्चे को सिखाएं सीजर बंद करना, वो ऑटोमेटिकली खुद खुल जाती है, तो इट मेक्स टीचिंग कटिंग अ लॉट ईजियर. और अगर वो फिर भी नहीं सीख रही तो आप ऑनलाइन दराज या अमेजोन से एक और सीजर मिलती है, वो बाद में इफ यू ईमेल मी आई कैन सेंड यू अ पिक्चर ऑफ दैट. वो इट्स एन ओपन क्लोज डिफरेंट टाइप ऑफ सीजर, उससे बहुत आसानी से बच्चे सीख लेते हैं सीजर कटिंग, तो हम पहले फिर उस पर सिखाते हैं देन वी मूव ऑन टू द ट्रेडिशनल सीजर. ओके मेमुना वकार प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. मेमुना वकार मेहरोज प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. मेहरोज मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरा बेटा 4.7 इयर्स का है और वो ऑटिस्टिक है. उसका प्रॉब्लम ये है कि उसको एबीसी की सारी रिकग्निशन है, जी तक अलिफ बे की भी है और काउंटिंग की भी 1-20 है, लेकिन अब जो है ना वो इससे आगे नहीं बढ़ रहा, वो बिल्कुल यहाँ पे स्टक हो गया है. मतलब मैं उसको चाहती हूँ कि वो जैसे रीडिंग करे या मतलब उसको पूरा बुक याद है उसको, लेकिन ना अब वो उस चीज से आगे नहीं जाना जा रहा, वो रिकग्निशन पे ही बिल्कुल अड़ा हुआ है, वो रीडिंग पे नहीं आ रहा. मैं उसको सिखाने की कोशिश भी करती हूँ फोनिक्स के थ्रू लेकिन वो उसको फॉलो नहीं करता. और दूसरा क्वेश्चन ये है कि वो
उसकी पेंसिल पे बहुत अच्छी है, वो डॉट्स पे भी लिखना जानता था और उसमें स्कूल जाता है वो, उसने वहाँ पे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया था. लेकिन अब कोई 2 मंथ से जो है ना वो बिल्कुल ही, जब उसको डॉट्स पे लिखने के लिए देते हैं ना तो वो बिल्कुल ऐसे लूज होके बैठ जाता है, बिल्कुल कोशिश ही नहीं करता डॉट्स पे ना लिखने की. उसका हाथ पकड़ाओ तब भी वो ना अपने हाथ को मूव नहीं करता. तो ये क्यों हो रहा है, मतलब इसमें क्या मसला है उसको, मुझे ये चीज समझ नहीं आ रही. क्योंकि वो पहले बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे रहा था, अब अचानक से उसने ये चीज शुरू कर दी है कि वो बिल्कुल ही ना ब्लैंक होके बैठा होता है उस टाइम पे और कुछ भी नहीं करता. तो मुझे काइंडली इसके लिए कोई स्ट्रेटेजीज बताइए. ठीक है, एक तो जो आप कह रही है ना वो फंस गया है, वो आगे चल नहीं रहा, और वही बात है, आप प्लीज डोंट सबको इकट्ठे ना सिखाने की कोशिश करें. अगर आप रीडिंग सिखाने की, इफ रीडिंग इज द गोल इन योर लेसन प्लान, स्टार्ट विद वेरी बेसिक, वो 2 letter words से आप शुरू करें एंड स्टिक टू दोज. स्टिक स्टार्ट विद 1 or 2 2-letter words, जब वो मास्टर कर ले फिर आगे चले. आप बहुत सारे वर्ड्स और बहुत सारी चीजें इकट्ठे उसको ना सिखाएं, इट कुड बी कि वो ओवरवेलम हो रहा है आपका बच्चा. और जहां तक वो राइटिंग का है, आप थोड़ा स्कूल वालों से भी पूछें कि मतलब कोई चीखा तो नहीं है उस पर या जबरदस्ती तो नहीं की किसी ने, बिकॉज इवन विद टिपिकल किड्स अगर कोई ज्यादा जबरदस्ती करवाए वो भी गिव अप कर देते हैं. सो यू हैव टू थोड़ा आप इन्वेस्टिगेट करें, थोड़ा पता करवाएं कि ये क्यों अचानक से ये चेंज आया है. जो बच्चा जिसको शौक था और वो लिख रहा था, वो ट्रेसिंग कर रहा था, वो अचानक से क्यों, व्हाई हैज ही स्टॉप्ड, देयर हैज टू बी सम रीजन बिहाइंड इट. ये बच्चे ऐसे ही नहीं चेंज हो जाते ओवरनाइट. उमे हबीबा प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. उमे हबीबा अस्सलाम वालेकुम सबीन. मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरा बेटा 4.5 इयर्स का है और ऑटिस्टिक है, और इसकी ट्रेनिंग, इसके सेशंस होते रहते हैं, इनकी मतलब जो है वो उसकी थेरेपीज चल रही हैं ऑटिज्म की. तो मेरा क्वेश्चन ये था कि इसका आजकल जो है एक बिहेवियर सा बन गया है कि बार बार किचन में जाना है, किचन बिल्कुल चूल्हे के पास जो है ना, स्टोव के पास अपना मुंह लगाता है. मुझे डर लगता है कहीं अपने आप को जो है कोई नुकसान ना पहुंचा ले, और अगर मैं वहां से हटाती हूँ तो ये शेल्फ पे अगर कोई चीजें काउंटर पे कोई सब्जियां या कुछ भी रखी हुई होती है, वो बार बार अपने मुंह में डाल के देखता है. उसमें बाज़ दफ़ा जो है वो हरी मिर्चें भी डाल लेता है मुंह में, प्याज वगैरह भी डाल लेता है. तो हर चीज जो है मुंह में डाल के जरूर देखनी है इसने. एक और इसका इशू ये है कि इसको माउथिंग शुरू से थी, लेकिन चूंकि मैं ओरल मसाजेस रोजाना इसको देती हूँ और इनकी थेरेपिस्ट भी देती हैं, तो उससे काफी ये इशू रिजोल्व हो गया था. लेकिन मैं इस चीज को कैसे से जो है ना खत्म करवाऊं कि बार बार जो किचन में जाना है और स्टोव के पास जाना है, इस चीज को मैं कैसे खत्म करूं? देखिए, जो किचन में ही इज गोइंग टू द स्टोव, एक तो प्लीज सबसे पहले तो ब्लॉक कर दें किचन के स्टोव. अगर बिजली वाला है बैक एंड से बिजली उसकी बंद कर दें, अगर गैस वाला है पीछे से गैस बंद कर दें, बिकॉज दिस कैन बी वेरी डेंजरस. ये जब आपने एक दफा कर लिया है तो यू हैव टू एस्टैब्लिश व्हाई इज ही एंगेजिंग इन दिस बिहेवियर. इसके लिए फॉर्म होता है एंटीसिडेंट बिहेवियर, ये भी आपको गूगल पे आराम से मिल जाएगा. इसको आप अगर भर लेना, आपको पता चल जाएगा कि आपका बच्चा क्यों कर रहा है, आपकी अटेंशन के लिए कर रहा हो. बेशक दैट्स नेगेटिव अटेंशन. आप अगर उसको देखिए कि उसने अपना मुंह चूल्हे के पास रखा है, भागी भागी जा रही है, उसको डांट रही है या उसको प्यार से कह रही है, ही इज गेटिंग द अटेंशन ही वांट्स. आप वो बिजली और गैस बंद कर दें, बिकॉज दिस कैन बी वेरी डेंजरस. सानिया सारिम प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ.
अस्सलाम वालेकुम. फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच सबीना, आपने अपना टाइम दिया और इतना इन्फॉर्मेटिव सेशन दिया. आपके साथ मेरी एक दफ़ा पर्सनल मीटिंग भी हुई थी. आपके स्कूल में इंशाल्लाह बेटे को दाखिल करवाना है, लेकिन अभी हमारा कुछ कन्वेंस का इशू चल रहा है. सो होप सो वो इस मंथ के एंड पे रिजॉल्व हो जाएगा. मैंने आपसे दो क्वेश्चन करने हैं. एक तो ये कि मेरे बेटे की जो कलरिंग ग्रिप है वो बहुत अच्छी है, मतलब वो बहुत डार्क कलर्स करता है, विद इन बाउंड्रीज करता है, लेकिन जब वो राइटिंग पे आता है तो वो बहुत लाइट लिखता है. सेकेंडली आपने कहा कि ना बच्चे को अगर आप कैच एंड थ्रो सिखा रहे हैं तो उस चीज को एक फन एक्टिविटी करवाएं, तो वो फन एक्टिविटी किस तरीके से हो सकती है? थैंक यू. ठीक है, एक तो जहाँ तक पेंसिल ग्रिप का मसला है, उसके हो सकती है प्रेशर में मसला हो विद द स्पेसिफिक पेंसिल, तो ये तो हमारी ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट भी इस पे काम कर सकती है टू बिल्ड द प्रेशर. आप एक काम कर सकते हैं, घर पे अगर पेंसिल हो, हैव योर चाइल्ड होल्ड द पेंसिल एंड पुट इट इन प्लेडो. वो प्लेडो फिर थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता प्लेडो को थोड़ा सख्त करती जाए, सो ही हैज टू अप्लाई मोर एंड मोर प्रेशर विद द पेंसिल, ताकि वो पेंसिल से उसका प्रेशर डेवलप हो. एंड स्टार्ट अगर वो पेंसिल से नहीं लिख रहा, ब्लैक कलर पेंसिल से उसको लिखवा के देखें अगर उससे लिख रहा है, बिकॉज ब्लैक कलर पेंसिल और पेंसिल में 19-20 का फर्क होगा. सो ट्राई दैट फर्स्ट. दूसरा जहाँ कैच एंड थ्रो का है, आप उससे गेम बना लें, उससे बोलें कैच द बॉल 5 times एंड यू विल गेट अ प्राइज. इससे मेक इट फन एंड इंटरैक्टिव. कोई गेम बना लें, बॉल नेसेसरीली ना इस्तेमाल करें. यू कैन ट्राई विद डिफरेंट थिंग्स. कोई स्टफ टॉय अगर घर में है उसका फेवरेट, उसके साथ खेल लें कैच कैच. कागज से बॉल बना लें, उसके साथ खेल लें कैच कैच. जस्ट यूज डिफरेंट मीडियम्स, डिफरेंट किस्म की बॉल्स आप ले लें, कुछ बड़ी ले लें, कुछ छोटी ले लें. टू थ्रो यू कैन पुट अ बास्केट, रख लें आप घर में, उसे बोलें कम ऑन एम फॉर द बास्केट. वो जब बड़ी बास्केट में करीब से फेंकना शुरू कर दे, फिर उसको थोड़ा दूर कर लें. और ही कैन होल्ड द बास्केट अप फॉर यू एंड आप बॉल फेंक दें बास्केट के अंदर, सो ही कैन कैच इट विद द बास्केट. तो इस तरह जस्ट थिंक आउट ऑफ द बॉक्स एंड मेक इट मोर फन फॉर हिम टू प्ले कैच कैच. साइमा प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. साइमा आईफोन. जी अस्सलाम वालेकुम सभी, थैंक यू. आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है. जी मेरा बेटा 6 years का है, वो स्कूल भी जाता है, मिनिस्ट्री में जाता है. उसको रीडिंग उसकी आई डोंट नो इफ इज आर्टिस्टिक और एडीएचडी, लाइक मुझे लगता है इसको एडीएचडी ज्यादा है. उसको डायग्नोज ऑटिज्म का ही है. उसको मतलब उसको रीडिंग ग्रेड 4-5 की करता है वो, और वो ग्रेड 1 में अभी. उसको मैथ्स आती है, उसको एकेडमिकली इज रियली अप टू हायर द मार्क, या बट सोशलाइजिंग बिल्कुल नहीं थी. वो 2 साल का था, डे केयर जा रहा था, सोशलाइजिंग के बहुत ऑप्शंस थे, उसने कुछ नहीं करा. अभी जैसे आपने बताया कि प्रे डेट्स रखे, मैं अपनी बहन की बेटी को लाती हूँ, प्रे डेट्स होती हैं, बट ही जस्ट सिट पैरेलल विद देम. नाउ मेरी बेटी भी है घर पे, उसके साथ खेलना चाहता है, ही वांट्स टू प्ले, मगर वो क्या करता है, पिंच करता है, या मतलब दूसरों को जैसे नोज देता है, पिंच करता है. आई थिंक टेंशन के लिए करता है, मगर बाकी बच्चे पे वही बात है, वो भाग जाते हैं, वो खेलते नहीं है, वो अकेला रह जाता है. कि अगर मैं पार्क भी ले जाऊँ, उसी साइड ले जाऊँ कुछ भी, तो वो फिर कहता है दोबारा बोल. कुछ नहीं, आप बोले, आप बोले, वो कुछ कोई और पेरेंट अनम्यूट हो गए थे, आप बोले. ओके, तो ये इसका जो सोशलाइजिंग इज द मेन इशू, और इंटरेस्ट बहुत ही लो है. जैसे कोई भी काम करवाना चाहती हूँ मैं, इवन गेम लाइक बैट बॉल खेल लो या कैच खेलो, करता सब है, वो ऑलरेडी मुझे बता देता है ओनली 10 times, ओनली 5 times, उसके बाद वो चला जाएगा. उसको दोबारा वो आएगा ही नहीं. अगर दोबारा मैं बुलाऊं कि आ हमारा सेशन, हम 15 minutes का करना चाहते हैं, तो वो 2 मिनट्स में करके बस भाग जाएगा, वो वापस आएगा ही नहीं, चाहे मैं कितनी भी कोशिश करूँ. और फिर बिहेवियर स्टार्ट कर देगा, चीखना, भागना, ऊपर भाग जाएगा, नीचे भाग जाएगा, इस तरह मतलब बिहेवियर कर देगा. तो बिहेवियर बहुत जल्दी आ जाते हैं, मोस्टली बिहेवियर्स बहुत ज्यादा हैं उसके, अदर देन ऑटिस्टिक ट्वेल्व इतने ज्यादा नहीं है उसके. तो और लिमिटेड उसके वो है, सिर्फ उसको ABC पता है या रीडिंग पता है या ये पता है, उसके बाद उसे कोई एक्शन फिगर्स नहीं पता, या स्पाइडरमैन नहीं पता, या कोई गेम जैसे बच्चे खेलते हैं वो कुछ भी नहीं पता, जितना भी बता लो. तो मैं इसमें बहुत ज्यादा परेशान हूँ कि उसके डेवलप कैसे करूँ, ज्वाइन अटेंशन कैसा है. ज्वाइन अटेंशन बेसिकली मेन एंड अदर इंटरेस्ट विदाउट एकेडमिक, आई डोंट वांट एकेडमिक, अदर कुछ और मतलब.
हूँ उसके ना, तो उसके लिए मुझे प्लीज बताइए। थैंक यू। जहाँ तक आपने कहा है कि वो पिंच करता है और बच्चों को, इसके लिए यू विल हैव टू टीच हिम रिप्लेसमेंट बिहेवियर टू गेट द सेम अटेंशन। आपको इसको सिखाना होगा टू टैप ऑन अनदर चाइल्ड शोल्डर या हेलो बोलना इफ ही इज वोकल एंड वर्बल, यू विल हैव टू टीच हिम। आपको आहिस्ता आहिस्ता रिप्लेसमेंट बिहेवियर उसको सिखाना होगा टू अटेन द अटेंशन ऑफ हिज पीयर्स, वरना ऑब्वियसली एज ही ग्रोज अप ये तो मुश्किल होगी बिकॉज बच्चे वो पिंचिंग और ये चीजें तो नहीं टॉलरेट करेंगे। तो इसके लिए ये रिप्लेसमेंट बिहेवियर आप इसको आहिस्ता आहिस्ता सिखाएं। जहां तक आपकी बात है कि वो जो काम करता है वो आपको पहले से ही कह देता है आई डू दिस 5 or 10 times, देखिए उसको भी पता है कि मैं अपनी मामा को ये बोलूंगा और फिर मैं 5 times करूंगा और चीखना शुरू कर दूंगा तो मामा ने मुझे छोड़ दिया है। सो व्हाट यू हैव टू डू इज आपको बहुत कंसिस्टेंटली इसके साथ काम करना होगा। आप इसको पहले बोल दें इफ ही वॉन्ट्स टू डू इट 10 times, आप थोड़ा इंक्रीज करना, बोले नॉट 10, 11 times। If you do it 11 times, we can watch TV together for 2 minutes or we can, जो भी उसको पसंद है आप उसको बोले, you'll have access to that. Start increasing it, but बहुत छोटे छोटे margin से increase करें and then take a bigger step. समझ रही हैं आप, अगर 10 times कर रहे हैं फिर उससे बोलें 11 times, फिर जब 11 times करना शुरू करें फिर उसको बोलें 12 times, इस तरह आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज करें। एंड सेम इज विथ जो स्किल्स आप कह रही हैं उसका एक लेवल है आप आगे लेना चाह रही हैं, वही बात है स्टार्ट विद वन स्पेसिफिक स्किल, उसको इंग्लिश उर्दू मैथ सबको चकटना बर्डन एक सुन लें पहले उसको वो सिखाएं एंड देन मूव हिम अप स्लोली स्लोली। ओके मरियम इनाम प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। अस्सलाम वालेकुम सबीन। सबीन मेरा क्वेश्चन एबल से ही रिलेटेड है। अगर मैं इसके एक्स टास्क सेल्फ हेल्प रिलेटेड को देखूं तो फर्स्ट डन इज द एक्स वन डन है मेरी बेटी पे, सेकंड वन जो है वो 3 marks उसमें आते हैं बिकॉज समटाइम्स जब वो कार्टून्स देख रही होती है तो वो यूरिनेट कर देती है। थर्ड वन इंडिपेंडेंटली यूज फेमिलियर रेस्टरूम फॉर यूरिनेशन, ये वो नहीं करती। तो नेक्स्ट टास्क मेरा ये है, बट प्रॉब्लम मुझे उससे अगला है रिक्वेस्ट टू यूज टॉयलेट। शी इज नॉन वर्बल, शी हैज ओनली फ्यू वर्ड्स, तो रिक्वेस्टिंग में उसको किस तरह सिखाऊं? जब एक बच्चा नॉन वर्बल है तो वो खुद से कैसे बोले? वो होल्ड कर लेती है बट खुद से नहीं बताती, मुझे ही एक फिक्स स्केड्यूल पे उसको लेके जाना पड़ता है। ये मेरा क्वेश्चन था। आप एक कार्ड ले लें जिसके ऊपर वॉशरूम बना, ठीक है? इनिशियली आप जब भी उसको अपने फिक्स स्केड्यूल पे वॉशरूम लेके जाए ना, उसको उसको पहले लेके जाए, मेक हर पिक अप द वॉशरूम कार्ड एंड देन टेक हर टू द वॉशरूम। सो हर माइंड व्हाट विल हैपन इज शी विल पेयर द वॉशरूम कार्ड गोइंग टू द वॉशरूम, सो एंड देन आहिस्ता आहिस्ता यू फेड आउट योर सेल्फ टेकिंग हर। तो उसको समझ आ जाएगी कि मैं वॉशरूम कार्ड दिखाऊंगी तो मैं वॉशरूम जाऊंगी। एक स्लो प्रोसेस होता है, बट मेरे पास काफी नॉन बिल्कुल ही नॉन वोकल बड़े बच्चे हैं तो हमने उनको इसी तरह सिखाया है हाउ टू रिक्वेस्ट टू गो टू द वॉशरूम। और ये आप कंसिस्टेंटली करेंगे तो शी विल अंडरस्टैंड दिस देन दैट इफ आई शो द कार्ड आई विल गो टू द वॉशरूम, बिकॉज ऑब्वियसली नई जगहों में उसको पता नहीं होगा वॉशरूम किधर है, इंडिपेंडेंट इन दिस स्किल। और एक बात आपको एबल्स के तहत करना चाहूंगी, एवरीवन शुड नो, देखें द एबल्स इज वेल बी so there may be some skills that are not applicable to us here in Pakistan culturally or for other reasons, so wo wale skills pehle move on to the next level. Ek minute. Okay Tasneem please unmute yourself. Tasneem are you there? yes अस्सलाम वालेकुम मैम। एक्चुअली मुझे ये पूछना था कि जो मेरा बच्चा है वो अपने सिबलिंग्स को बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं करता, मतलब कि जब वो 2.5 साल का था तो बिल्कुल सही था, उसकी स्पीच भी थी, पेंसिल ग्रिपिंग, स्कूल भी जाता था, ट्यूशन भी। उसका रिग्रेशन तब हुआ जब मुझे दूसरा बच्चा हुआ, तो अभी भी ये है कि मेरे 2 बच्चे और हैं, उनको बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं करता उसका फादर या मैं। अब उसको गोद में दूसरे बच्चों को उठाते हैं, जाहिर है घर में उसको मतलब छोटी बेटी को फीड करवाना हो तो उस वक्त उसके बिहेवियर्स बहुत ज्यादा होते हैं। इवन अगर मैरिड भी बच्चे से बात कर लेना तो वो उसको पिंचिंग बाइटिंग उसको हेड मारना स्टार्ट कर देता है। तो मतलब एक कैसे मैं इसको अपनी सिबलिंग के साथ उसको कोऑपरेटिव और मिंगल करूँगी? ये दिस इज वेरी क्लियर, आपकी बातों से मुझे जाहिर हो गया कि ही इज मोस्ट प्रोबेबली, this is my assumption, he is most probably ये इन बिहेवियर्स में एंगेज कर रहा है आपकी या आपके हस्बैंड की अटेंशन लेने के लिए।
आपके दूसरे बच्चों को उसको अच्छा नहीं लगता जब आप उनको अटेंशन देती हैं, इसीलिए ही इंगेजेस इन दीज बिहेवियर्स। तो आप इधर दो तीन काम कर सकती हैं, या तो आप एक दिन में एक टाइम स्लॉट बना लें जहाँ पे आप एक्सक्लूसिवली इस बच्चे को अटेंशन दें, सो ही नोज के मामा का फुल फोकस इस वक्त मेरे ऊपर है। दूसरा आप इसको सिखा सकती हैं कि इफ ही वांट्स अटेंशन वो आके आपके शोल्डर पे टैप करे या आपको कोई चीज दिखा दे, सो यू नो के एट दिस टाइम माय चाइल्ड नीड्स अटेंशन, और आप इसको पहले से ही वो अटेंशन दे दें। तो ये आहिस्ता आहिस्ता व्हेन ही रियलाइजेस के मामा को टैप करने से मुझे अटेंशन मिल रही है, तो देन ही विल स्टॉप एंगेजिंग इन दीज बिहेवियर। अभी ही इज डूइंग इट स्पेसिफिकली मुझे लग रहा है अटेंशन के लिए। यस ओके थैंक यू। ओके रबिया, रबिया मोहसिन प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। रबिया मोहसिन, अक्सर रहमान प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। अक्सर रहमान, फरा सुहेल, फरा सुहेल Are you there? Okay. Shadma Anwar. अस्सलाम वालेकुम सबीन। मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि मैं ये फील करती हूँ कि मेरे बेटे के लिए लर्निंग एक चैलेंज है। वो माशाल्लाह से 5.5 साल का हो गया है, लेकिन जब भी हम उसको फॉर एग्जांपल मैंने उसको कलर्स सिखाए, कलर्स उसको लर्न करा दिया एक्टिविटीज़ के थ्रू, क्रिएटिव एक्टिविटीज़ के थ्रू मैंने उसको लर्न करवा दिया, लेकिन आफ्टर ड्रिलिंग जब मैं उससे पूछूंगी कि ओके गिव मी द रेड कलर या ब्लू कलर, जो भी मैं कलर उससे पूछती हूँ हमेशा मुझे रॉन्ग आंसर ही मिलता है। तो मुझे कहीं कहीं लगता है कि मेरे बेटे का कॉग्निटिव इशू आ रहा है, तो उसकी लर्निंग को प्रॉपर कराने के लिए मैं कहाँ लैक कर रही हूँ ये मैं आज तक नहीं पता कर सकी कि कहाँ मेरी लैकिंग हो रही है। तो उसके कॉग्निशन स्किल्स को बेहतर करने के लिए व्हाट कैन आई डू, हाउ कैन आई प्लान इन अ वे कि वो उसका कॉग्निशन बेहतर हो और जो मेरा डिजायर टास्क है वो मुझे देखिए इसमें दो तीन थैंक यू इसमें दो तीन बातें आपको पहले तो देखना होगा कि डज ही नो द करेक्ट कलर्स एंड इज पर्पसली वो आपको सही जवाब नहीं दे रहा, या हो सकता है कि आप सिखा रही हैं पर वो आपको शायद लग रहा है वो सीख रहा है पर वो असल में नहीं सीख रहा। सो यू फर्स्ट नीड टू आइडेंटिफाई वेयर द प्रॉब्लम इज। जब आप एक दफा आइडेंटिफाई कर लेंगी ना तभी मैं आपको इंटरवेंशन बता सकूंगी, बिकॉज हो सकता है वो सीख ही नहीं रहा। बिकॉज अक्सर विथ ऑटिज्म कुछ बच्चों में होती है लर्निंग डिफिकल्टी भी होती है, सो वी नीड टू आइडेंटिफाई एग्जैक्टली वेयर द प्रॉब्लम इज। आप जरा ये देख लें और मुझे ईमेल करते हैं, आई बी हैप्पी टू गाइड यू देन। आमना हम्माद प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मिस वो मुझे मिस मिस पेग है, उन्होंने मुझे परमिशन दी है क्वेश्चन पूछने की। तो मैम मेरी बेटी 4.5 ईयर्स की है और उसको ना कॉपीज पे वाइट बोर्ड पे लिखना पसंद नहीं है, उसको दीवारों पे लिखना पसंद है, और वो एक मतलब टेबल चेयर पे बैठ के काम करना नहीं चाहती, उसको जमीन पे बिठा के काम करवा ले वो कर लेगी, रीडिंग कर लेगी, राइटिंग कर लेगी, लेकिन टेबल चेयर पे नहीं। हेलो जी जी आप इस तरह करें ना इसको आहिस्ता आहिस्ता, यू विल हैव टू ट्रांजिशन हर फ्रॉम द फ्लोर सेटिंग टू द टेबल टॉप सेटिंग। अगर 10 मिनट वो फरेश पे बैठ रही है तो आप एक काम करें स्टार्ट विद इवन जस्ट 10-20 सेकंड्स टेबल पे बैठे, फिर उसको फरेश पे ले जाएं, फिर आहिस्ता आहिस्ता आप जो टेबल टॉप का टाइम है ना वो इंक्रीज कर दें और फ्लोर सिटिंग का टाइम कम करती जाएं। और जहां तक वो दीवारों पे लिख रही है ये तो या तो आप बिल्कुल ब्लॉक कर दें उसका एक्सेस टू राइट ऑन द वॉल्स, या गिव हर अ रिप्लेसमेंट बिहेवियर फॉर दैट, उसको वो बड़ा ब्लैक बोर्ड ले दें या वाइट बोर्ड ले दें कि वो उन पे लिख ले, बिकॉज ये तो बाद में स्कूल में भी मसला होगा इफ शी गोज देयर एंड स्टार्ट्स राइटिंग ऑन द वॉल्स, एंड यूज अ स्ट्रॉन्ग रीइंफोर्सर, वो थोड़ा सा भी कॉपी पे या पे लिखे डाउन सिट अप। Please continue. जी बस यही बात थी, the behavior writing on the copies should be strongly reinforced.
एंड जब वो दीवारों पे लिखे तो वही बात है, वो क्यों लिख रही है? आप जरा ये भी गौर करें, आपकी अटेंशन के लिए लिख रही है, आप उसको डांट रही हैं, उसको अटेंशन मिल रही है इस फॉर्म में, तो वो आप जरा ऑब्जर्व करें और उसके तहत उसके मुताबिक फिर आप एक इंटरवेंशन पुट इन प्लेस करें. बट ऑलवेज इनकरेज हर टू राइट इन द कॉपीज एंड यूज अ स्ट्रॉन्ग रीइंफोर्सर फॉर दैट. अनम तारिक प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. अनम तारिक फातिमा जमाल फातिमा जमाल प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. हेना नईम अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम जी. मेरा बेटा तकरीबन 5 साल का है, लेकिन उसके वो भी ऑटिज्म ही है, कि उसके कुछ बिहेवियर्स हैं या कुछ इश्यूज हैं जो मैं समझ ही नहीं पाती हूँ. एक तो ये कि वॉशरूम ट्रेंड है, पॉटी के लिए तो मुझे परेशान नहीं करता, लेकिन पीपी के लिए सम टाइम मतलब 10-15 दिन के बाद मुझे ऐसा लगता है हर चीज रिवर्स हो रही है. मतलब उसको वो जाना ही नहीं चाहता वॉशरूम, या फिर उसका पीपी पास हो जाता है उसे पता ही नहीं चलता. मैंने हर तरह से समझा के देख लिया उसको, लेकिन और ना प्रॉम्प्ट इतना होता है कि हम खाना खा रहे होते हैं बैठ के भाग के चला जाता है वॉशरूम जब उसको जाना होता है, लेकिन हर 10-15 दिन में या 1 महीने में वो बार बार ये चीज रिवर्स कर रहा है. मैं पिछले 6-7 महीने से ये चीज नोट कर रही हूँ कि वो बार बार रिवर्स होता है. 1 हफ्ते के लिए रिवर्स होता है, मुझे बड़ी दोबारा से मेहनत करनी पड़ती है और फिर जाके दोबारा सेट होता है, लेकिन फिर 1 महीने के बाद वो चीजें भूल रहा है. अब आई डोंट नो भूल रहा है या अटेंशन सीकिंग बिहेवियर है इसका, ये क्या है मैं समझ ही नहीं पा रही हूँ. देखिए अगेन आई वुड अर्ज यू, आप वो फॉर्म इंटरनेट से डाउनलोड कर लें, उसको भर लें, वो ABC फॉर्म या QABF फॉर्म, ताकि आपको पता हो कि ये क्यों कर रहा है. एक दफा आप आइडेंटिफाई कर लेंगी ना क्यों ये बिहेवियर कर रहा है, तो फिर आप एक रिप्लेसमेंट बिहेवियर यू कैन पुट दैट इन प्लेस. ऑल्सो प्लीज हमेशा याद रखें, ये सारे पेरेंट्स के लिए जरूरी है, दैट ऑलवेज जब इस तरह का कोई इश्यू हो, यू ऑलवेज नीड टू रूल आउट कि कोई फिजियोलॉजिकल मसला तो नहीं है बच्चे को, कोई यूरिन इन्फेक्शन तो नहीं है, ठंड तो नहीं लग रही बच्चे को, या कोई और फिजिकल मसला तो नहीं है जिसकी वजह से अ फुली ट्रेन्ड चाइल्ड इज सडनली पासिंग यूरिन लाइक दिस. तो हमेशा सबसे पहले ये फैक्टर्स रूल आउट करें एंड देन मूव ऑन टू द ABC एंड QABF टू अंडरस्टैंड द फंक्शन ऑफ द बिहेवियर. रबिया मोहसिन प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. आई गेस कुछ टेक्निकल इशू है जिसकी वजह से बास पेरेंट्स खुद को अनम्यूट नहीं कर पा रहे. ओके हिना अब्बास. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम जी. मुझे आपसे ये पूछना था कि मैं 7-8 महीनों से अपने बच्चे को पॉटी ट्रेनिंग करने की कोशिश कर रही हूँ, बट वो सीखता ही नहीं है, सीखने की कोशिश ही नहीं करता, वो चीखता है रोता है. इसके अलावा जो है उसको पिंच करने की आदत है. पहले तो सोशल नहीं था, मतलब कि बहन भी उसकी छोटी वाली बहन है, वो बिल्कुल उसको फर्क ही नहीं पड़ता था वो है या नहीं है. बट अभी मैंने उसको किसी किंडरगार्टन में डाला है तो थोड़ा बहुत उससे मतलब उसको ऐसा परेशान करता है कि उसके ऊपर लेट जाएगा, उसके गले में हग ऐसा करेगा कि उसको गर्दन में से तकलीफ होने लगेगी बेटी के. तो थोड़ा सा मुझे इस चीज के लिए गाइड करें कि ये बाथरूम पॉटी ट्रेन और ये इस तरीके जो बिहेवियर जो कर रहा है तो ये क्यों कर रहा है. ठीक है हिना, ये टॉयलेट ट्रेनिंग का जहां तक है ना, आपको थोड़ा देखना होगा कि आप किस तरह कर रही हैं. अगर आप पूरा दिन पैम्पर फ्री रख रही हैं और रात को पहना रही हैं, या आप 2 घंटों के लिए पैम्पर फ्री रख रही हैं फिर पैम्पर पहना रही हैं, तो हो सकता है बीच में बच्चा कंफ्यूज हो रहा है, उसको समझ नहीं आ रही उसने टॉयलेट में कब जाना है कब नहीं जाना. तो ये टॉयलेट ट्रेनिंग में बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं टू टॉयलेट ट्रेन द चाइल्ड. अगर आप मुझे डिटेल्स ईमेल कर दें मैं बेहतर आपको गाइड करूंगी. और ये जहाँ पिंचिंग का है, फिर हो सकता है योर चाइल्ड इज डूइंग इट टू कम्युनिकेट विद द अदर चिल्ड्रन या अटेंशन के लिए कर कोई रिप्लेसमेंट बिहेवियर सिखाने होंगे बच्चे को. किसी बच्चे को अप्रोच करे तो ही शुड टैप ऑन द चाइल्ड
चाइल्ड शोल्डर या वोकल है आपका बच्चा तो उसको सिखाएं कैसे हेलो टू गेट द सेम थिंग. अगर वो पिंच कर रहा है अटेंशन के लिए तो हमें उसको सिखाना है कि आप हेलो बोलेंगे तो आपको वही अटेंशन मिलेगी. तो ये रिप्लेसमेंट बिहेवियर सिखाना पड़ेगा. मेमुना वकार प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. डॉक्टर मरियम. First of all, thank you so much, Sabine, for such an informative and helpful lecture. It really, really, it was great. Thank you so much. My question is, my daughter is 3 years and 4 months old, and we are struggling with one issue for a very long time now. The thing is, when we try to give her some toy or something to eat, or if we try to give her something, she becomes so frustrated. She will take this thing from our hand. She will throw it on the ground. She will bang her head on the ground. And it's really, really difficult. But when she wants to have that toy by herself, she will go and take it. She will take the juice cup by herself. But when we try to give her some, then it's a big problem. So how to solve this? It's the same thing we need to figure out. Rather, you need to figure out, why is she behaving like this? What is the function? Why is she not accepting the thing from you when you are extending the item to her? Once you identify this, then you'll be in a better position to put in place a replacement behavior for that. So you'll really have to look into, right before you're offering her the item, what is happening? When you're offering her the item, what is happening? And right after you offer her the item, what is happening? Over a few days, if you could record this data, you'll see a pattern. And then you'll be able to identify exactly why she's behaving like this. Once you identify that, you can email me or reach out to me, and we can make a plan to put in place a replacement or an alternative behavior to reduce this behavior that you're telling me about, that she's refusing things from you and starts engaging in a tantrum. Zofisha Hassan. Zofisha Hassan. Priyanka, please unmute yourself. Uruj Danish. Fauzia, I just want to add my address. Sorry, excitement. I have my email address. So, jinke bhi questions ya who have to contact me, they can contact अलीना आप कुछ कह रही है. वेलकम साम जी. अलीना कांट हियर यू. मुझे समझ नहीं आई अलीना, प्लीज या तो लिखकर मुझे लिख के मैसेज कर दीजिए, मैं बोल देती हूँ. ओके ओके जी, क्योंकि टाइम अप हो गया है और इस वजह से हम लोग सेशन को रैप अप कर रहे हैं. बाकी जिनको पेरेंट्स के कुछ टेक्निकल इशू की वजह से भी नहीं हो पा रहा, कुछ पेरेंट्स अनम्यूट नहीं कर पा रहे, तो हम लोग सबीन का ईमेल आईडी हम शेयर कर देंगे ग्रुप में. आप सबके जो भी क्वेश्चंस रह गए हैं आप उनसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, उनको ईमेल कर सकते हैं. वो कह रही हैं कि जी आपको वो इंशाल्लाह जरूर रिप्लाई करेंगी. Let's wrap up now. Thank you so much, Sabine, for this wonderful session. Parents, hopefully parents ke liye kafi helpful raha hai. Unhone comments mein bataya bhi hai. Once again, thank you so much. Allah Hafiz, have a nice day. Okay, thank you so much. Okay, parents, Allah Hafiz.